अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ब्रेकिंग पावर यूसुफ के साथ अमेरिका से, जिसमें पाकिस्तान के नामवर कालम नगार दानिश्वर कानून साज और सहाफत की बड़ी बड़ी शख्सियात शामिल हैं, जो कि पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर गहरी नजर रखते हैं और आपके सवालात के जवाबात के साथ साथ अपना तज्जिया पेश करते हैं। पाकिस्तान की मौजूदा نحمد و نصلي على رسول الكريم و اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز خواتین حضرات آج ہم کچھ ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے کچھ ہماری لائیو شو ڈیلے ہوئی ہے تو انشاءاللہ ہم نے وہ فکس کر لی ہیں ابھی ہم اپنے مہمان جو آنے والے ہیں بیگم تمینہ دلتانہ ان کا بھی انتظار کر رہے ہیں بٹ ان مین ٹائم کل جو ہے پاکستان کے جمہوریت کے بہت ہی میرے مطلب جنہوں نے محنت کی ہے جمہوریت کے لیے ساری عمر اپنی کی ان کے والد صاحب غوث بخش بچنجو صاحب نے حاصل پر بچنجو صاحب کا انتقال ہو گیا ہے یہ انتہائی صدمے میری خبر ہے کہ آج جمہوریت کے لیے جو آواز اٹھانے والی ایک آواز تھی وہ پاکستان میں بند ہو گئی ہے تو ہماری جو درخواست ہے اپنے ساتھ تمام ناظرین سے کہ ان کی مغفرت کے لیے دعا کرے اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے اور ان کے جو لواحقین ہیں یا ان کے چاہنے والے ہیں ان سے محبت کرنے والے ہیں ان سب کو صبر جمیل عطا فرمائے تو پروگرام کا آغاز جو ہے ہم شروع کرتے ہیں ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے ارشد پرویز ہیں یہ ہمارے اٹلی سے ان کا تعلق ہے تو بات یہ ہے کہ پچھلے دو سال کے اندر جو اس حکومت آئی ہے اس کی کارکردگی کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں تو اس وقت ہم آپ کو لیے چلتے ہیں جی سر بالکل آ گیا تھوڑا سا کیمرا اس طرح کر لیں کیمرے کو اس طرح کر لیں ہوریزنٹل اچھا ٹھیک ہے میں کرتا ہوں ایک منٹ سر اس کو الٹا کروں کیمرے کو اس طرح کریں ہوریزنٹل ٹھیک ہے یہاں نہیں یہاں پہ نہیں صحیح آ رہا نہیں اب یہاں ٹھیک ہے یہاں نہیں صحیح ہے اس طرح کریں نا آپ ہوریزنٹل کریں اب ایسے ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے نہیں ورٹیکل رکھے ورٹیکل بس ٹھیک ہے ایسے ان خاور صاحب ان کے فون پہ وہ نہیں روٹیٹ کا نہیں آپشن ہوگا چلے ٹھیک ہو گیا بیگم صاحبہ السلام علیکم کہاں سے لگاؤں پیچھے ہیلو جی السلام علیکم آواز آپ کی بالکل لاؤڈ اینڈ کلیئر آ رہی ہے اور میں معذرت چاہتا ہوں کہ پچھلی دفعہ ہم نے انوائٹ کیا اور مجھے ہاسپٹل جانا پڑا اس کے لیے میں انتہائی معذرت اس دن ہمارا پروگرام نہیں ہو سکا اور آئی ہوپ اٹس پرفیکٹلی آل رائٹ اٹس پرفیکٹلی آل رائٹ بیگم صاحب آپ کی خاندانی جو ہے دلتانہ فیملیز کی ایک سیاسی ہسٹری ہے پاکستان کے اندر اور آپ کی جو سیاسی فیملی جو ہے ان کی تحریک پاکستان سے قیام پاکستان سے یہ ایک ہسٹری رہی ہے ایک تاریخ رہی ہے اس میں اگر تھوڑی سی آپ ہمیں روشنی ڈال دیں اپنی فیملی سیاسی فیملی بیک گراؤنڈ پہ تو ہمارے ناظرین کے لیے جاننے کے لیے آسانی ہوگی پلیز ہاں جی میں اردو میں بات کروں جی ہاں اردو میں بات کریں پنجابی میں کریں انگلش میں کریں سب زبانیں چلتی ہیں یہاں پہ
زبانیں سب اپنی ہیں, ٹھیک ہے, ہاں جی ٹھیک ہے, لیکن ایک بات ہے کہ جس طرح کی عمران خان کی زبان چلتی ہے اس کی اس طرح کی زبان ہم نے نہیں چلانی, ہم نے یہ ہے کہ سمجھنے والی اس طرح کی زبان مسلم لیگ والوں کو آتی بھی نہیں ہے, آتی بھی نہیں, ہم لوگ ہمارے لیڈر نے ہمیں ایسی باتیں سکھائی نہیں اور نہ ہمارے کسی ممبر کو ایسی باتیں آتی ہیں. تو میں جو بات بتانا چاہتی ہوں کہ میرے بزرگ مسلم لیگ میں تھے اور وہ نواب الہ یار میرے دادا تھے اور نواب احمد یار میاں ممتاز دولتانہ جو بعد میں چیف منسٹر یونائٹڈ پاکستان کے وہ ان کے والد تھے. تو دونوں بزرگوں نے قائد اعظم کے ساتھ بڑا رابطہ تھا. تو قائد اعظم نے ہمارے دونوں بزرگوں کو کہا, بیکاز سب سے بڑی لینڈڈ پراپرٹیز جو اس وقت پنجاب میں تھی تو ان دونوں کے پاس تھیں اور دونوں کے دونوں کئی لوگ کانگریس میں تھے. تو یہ جون سے دونوں تھے, یہ مسلم لیگ میں تھے. سو قائد اعظم نے کہا کہ اگر پاکستان بنانا ہے تو آپ کو محنت کر کے یہاں پر آپ کو محنت کرنی پڑے گی اور بائی دا ووٹ ہمیں آنا پڑے گا. تو قائد اعظم کو میرے بزرگوں نے پوچھا کہ کتنا ووٹ کتنی سیٹیں ہمیں لینی پڑیں گی. تو انہوں نے پوچھا کہ کیا 50% ول بی انف. تو قائد اعظم نے کہا نو, اف یو وانٹ ٹو میک پاکستان وی ہیو ٹو ہیو 75%. سو 75% آف دا سیٹس. جی جی. تو بیکاز پنجاب ہمارا سب سے بڑا صوبہ تھا تو اس کے لیے ہمیں سب سے زیادہ سیٹس یہاں سے نکالنی تھی. تو بزرگوں نے میرے دونوں بزرگوں نے کہا انشاءاللہ ہم محنت کریں گے اور ہم یہاں سے سیٹس نکالیں گے. اللہ کے فضل و کرم سے اگین قائد اعظم رینگ اینڈ میرے بزرگوں نے کہا ویلکم ٹو پاکستان, مطلب ہے کہ ہاں آپ کو 75% سیٹس ملیں گی. اور اللہ کے فضل و کرم سے جب الیکشن ہوئے تو ہمارے پاس 95%, آپ کو یاد ہوگا کہ بیفور پاکستان 95% سیٹس کیم فرام پنجاب. تو یہ جس فیملی سے میں ہوں اور جس فیملی سے میں جدوجہد کرتی ہوں وہ فیملی ہے جس نے ہمیشہ مسلم لیگ کے ساتھ رہے. اس کے بعد جب پاکستان بن گئے تو آپ کو یاد ہوگا کہ چیف منسٹر بنے یونائٹڈ پاکستان, اس پاکستان کے جس وقت ہم یونائٹڈ پاکستان کہتے ہیں نارتھ ایسٹ پاکستان, چیف منسٹر بنے میاں ممتاز دولتانہ. میاں ممتاز دولتانہ صاحب بالکل درست. ہاں جی وہ بنے. جی ہاں جی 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 کریں. یونائٹڈ پاکستان, ہاں جی وہ بنے. اور مگر اس کے بعد ایز ٹائم وینٹ تو میاں ممتاز دولتانہ صاحب وین بھٹو صاحب کیم, تو کوئی ایسی بات ہوئی جس کی وجہ سے ہی لیفٹ فار لنڈن اینڈ دین مائی فادر واز دا ایم این اے فرام بہاری فار 3 tenures. آپ کے والد محترم کا کیا نام تھا بیگم صاحبہ؟ 3 tenures کے لیے مائی فادر بیکیم دا ممبر آف پارلیمنٹ فار وہاڑی. دیٹ از یس, دیٹس دا وی ہیو 36 ڈسٹرکٹس ان پنجاب. سو آؤٹ آف دا 36 ڈسٹرکٹس جو ایک ڈسٹرکٹ وہاڑی ہے اس میں سے ایم این اے میرے والد بنے. اچھا ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر دیر واز اندر جینٹل مین فار اے لٹل وائل بیکاز مائی فادر واز ناٹ ٹو ویل, بٹ وین آئی فیلٹ دیٹ سم بڈی ایلس واز کمنگ اس کے بعد میں بنی ایم این اے فرام مائی انکل ممتاز سیٹ اینڈ مائی فادر سیٹ. تو پھر اس کے بعد میں وہاں سے آتی رہی. آپ نے کس سال میں, اس وقت
हाँ जी, आपने किस साल में अपनी सियासी जिंदगी का आगाज किया था, कौन सा ईयर था वो? उस वक्त मेरे बच्चे बड़े हो गए थे एंड आई वॉज इन माई 40s एंड 93 में आई वॉज इन द पार्लियामेंट आफ्टर फाइटिंग इलेक्शंस. एट दैट टाइम बहुत थोड़े लोग, थोड़ी खवातीन होती थी. इट वॉज बेनजीर भुट्टो साहिबा, हर मदर और एक शहनाज थी और मैं थी. But in the opposition, I was the only woman. So we were under Mian Nawaz Sharif's leadership. I was the only woman out of the 72 men. बेगम साहब, जब बेगम कल्सूम थी जमहूरियत के लिए निकली थी और वो सड़कों पे आई थी, आप उनके साथ थी, वो आपका कैसा सफर था, कैसा आपने फील किया, कैसे देख रही हैं अभी तक, अगर उसकी कोई कहानी हमें बता दें कि आपको मौका मिला बेगम कल्सूम का, वो भी जमहूरियत के लिए, उनकी भी बहुत जदोजहद है, आप उनकी बड़ी करीबी साथी थी उस वक्त, उसका थोड़ा सा हमें शेयर कर दें हमारे साथ. Bibi Kulsoom was a lovely, lovely person. Or not only a lovely person, a very brave lady. Very brave lady. And she, very brave lady. And she led, the opposition at that time. Jab unke apne Mia Nawaz Sharif was in Attak. जेल, उनके अपने बेटे हुसैन नवाज वाज इन जेल इन रावलपिंडी. तो मेरा मतलब है उनका, मेरा ख्याल कोई घर का फर्द नहीं था. रायमंड में भी बच्चों को अंडर अरेस्ट, छोटे से छोटा बच्चा वाज अंडर अरेस्ट. तो वो हम दोनों खवातीन इकट्ठी हुई और मैंने ऑफ कोर्स शी यूज्ड टू लीड एंड आई वाज विद हर. तो बट वो इतनी बहादुर खातून थी कि उन्होंने हर लिहाज से बहुत हिम्मत करके अपने अपने मुल्क को भी बचाया, अपनी पार्टी को भी बचाया और अपने खावन की जेल, अपने खावन की जिंदगी भी बचाई. क्योंकि आखिर में वो मियां नवाज शरीफ को पॉइजन कर रहे थे. हाँ, और उस वक्त मियां नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर लेके जाना उन हालात में बहुत जरूरी था. जिस तरह इस वक्त मियां नवाज शरीफ का मुल्क से बाहर जाना बहुत जरूरी है, बिकॉज उनके प्लेटलेट्स कम हो गए और इस वक्त उनका मुल्क में रहना और ऐसी हुकूमत के नीचे रहना जहां पर कोई इंसाफ नहीं मिलता. बिल्कुल दुरुस्त बात है. बेगम साहबा, हमने पिछले दिनों देखा 11 अगस्त को मोहतरमा मरियम नवाज को एहतसाब के ऑफिस में बुलाया गया और उनके साथ जो कातिलाना हमला उन पे किया गया, रियासती दहशतगर्दी का मुजाहरा किया गया, उनकी गाड़ी को पुलिस के अहलकारों ने उन पे पथराव किया. और ये भी सुनने में आ रहा है कि बल्कि हमने तो 7.5 घंटे की लाइव की थी और उसमें दिखाया गया कि जो स्नैपर शॉट्स हैं उनकी गाड़ी पे भी किया गया और ये खुली एक चीज़ थी कि उन पे कातिलाना हमला किया गया. बेगम साहबा, आप भी वहाँ पे मौजूद थी, आप भी कुछ हमें बता सकती हैं. लेकिन सबसे जो बात मैं जानना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की मकबूल तरीन लीडर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, मुस्लिम लीग ने ये क्यों स्टेप नहीं उठाया कि लोगों को सड़कों पे लेके आते, पाकिस्तान को बंद कर दिया जाता? ये क्या हुआ ही बात के कैप्टन सफदर जो है वो जी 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 करे बात. देखे जी, बिल्कुल मैं वहां पर नहीं थी, लाहौर में मैं बहुत दूर से आई जब मुझे पता चला कि नैब में मरियम बीबी आ रही हैं. वो भी एक अपनी माँ और बाप की तरह बहादुर खातून है. और जब वो ये इन लोगों ने इतने जंगले लगा दिए कि यकीन माने मुझे भी 4-5 जंगलों को क्रॉस करके और बड़े जोर से क्रॉस करके आगे जाना पड़ा.
और वहां जंगलों तक ही हम खड़े थे और दूसरी तरफ से मरियम बीबी आई हैं। हमें बुलाया नहीं गया था, हम खुद से आए। हमें मरियम बीबी ने ये नहीं कहा था कि आप आया वहां पर खड़ी हो, मैं खुद आई और दूसरे लोग भी खुद आए। और अफसोस की बात यह है कि उनकी गाड़ी वॉज बुलेट प्रूफ। अ बुलेट प्रूफ कार कैन नॉट आई मीन द फोर मिरर डज नॉट ब्रेक विद स्टोन्स। देयर वॉज अ स्नाइपर शॉट एट हर, इट वॉज उनका लाइफ वॉज पुट इन डेंजर। और मुझे ये बताएं कि कभी किसी गाड़ी में कभी ऐसा हुआ है कि गाड़ी की डिग्गी खोल के दिखा रहे हैं ऑन द टेलीविजन और उस गाड़ी के अंदर कह रहे हैं कि हम ये लोग पत्थर लेके आए और साथ फाइलें पड़ी हो। फाइलें पॉलिटिकल वर्कर्स नहीं रखते, वो फाइलें रखी गई हैं, वो फाइलें रखी जाती हैं हुकूमती लोगों की। हम लोग तो पॉलिटिकल वर्कर्स थे और हम निहत्ते थे, हमारे हाथ में कुछ नहीं था। और वहां पर पूरा मीडिया खड़ा था, वो देख रहा था। और आखिर में मैं भी एक जंगला पकड़ के खड़ी थी और मैं इंतजार कर रही थी कि मरियम आए, हम एटलीस्ट उनको मिल लें। कि हम उनको सिर्फ ये बताना चाहते थे वी आर विद यू। और कितनी अफसोस की बात है, आपको पता है जिस रायमंड की जमीन की बात की जाती है, मुझे इन लोगों के साथ 37 इयर्स हो गए। वो रायमंड की जमीन खरीदी गई थी, इनके दादे ने खरीदी थी और बहुत पुरानी वो जमीन खरीदी गई है। वो ना इनके वालिद ने खरीदी है, ना इनके किसी और बंदे ने खरीदी, इनके दादा ने खरीदी है। और उसके ऊपर केसेस बना रहे हैं। वो तो एक चीज अंडरस्टूड है, यकीन माने। एक बात मैं करना चाहती हूँ कि कोई इंसाफ हम उम्मीद ही नहीं रखते, किसी चीज का इंसाफ की उम्मीद ही नहीं है कि हमें मरियम बीबी को इंसाफ मिलेगा, मियां नवाज शरीफ को इंसाफ मिलेगा, मियां शहबाज शरीफ को इंसाफ मिलेगा। हमजा सब सवा साल से, हमजा शहबाज सवा साल से अंदर है, वो बहुत हिम्मत वाला बच्चा है और वो भी सवा साल से अंदर है। आप सोचें कि ये किस किस्म की हुकूमत है जिसके अंदर कोई इंसाफ ही नहीं। और अगर कहीं से उनको इंसाफ या बेल मिल जाती है तो फिर कहते हैं कि जी मेरा मतलब है कि ये जी जुडिशरी इनके साथ है। अरे बाबा, कहीं सांस लेने का वक्त नहीं। को जो बात करता है वो उसको कहते हैं कि ये जुडिशरी ने मदद कर दी। आप लाइन पे हैं कि नहीं है? जी जी लाइन पे हैं जी। अच्छा, दूसरी बात ये है कि मेरे ऊपर भी एक पर्चा कर दिया था शुरू में। अच्छा, वो अच्छा। पर्चा किया कि मैं वहां पर नीले गुम्मत 15 साल पहले नीले गुम्मत में मैंने जुलूस निकाला। बिल्कुल निकाला जी। मैंने निकाला 15 साल पहले, उसका पर्चा आप कर दिया मेरे ऊपर। उनका ख्याल था आई विल गेट बेल बिफोर अरेस्ट। मैंने कहा ना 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 ना, मैंने नहीं बेल बिफोर अरेस्ट लेनी। मेरा बैग भी तैयार है, मेरी बकेट भी तैयार है, मेरा मग्घा भी तैयार है, टेक मी। और जब उनको मैं कहती थी टेक मी, उस वक्त वो कहते थे बेल बिफोर अरेस्ट ले लो। मैं क्यों लू बेल बिफोर अरेस्ट? दिस इलीगल गवर्नमेंट एंड दिस न्याजी पर्सन। और मेरा मतलब है देर इज नो वर्क दैट हैज बीन डन इन पाकिस्तान। जब भी काम हुआ है, काम हुआ है तो मियां नवाज शरीफ की हुकूमत में हुआ है। अगर किसी ने काम किया है और हिम्मत की है तो वो मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने किया है। आई एम प्राउड ऑफ माई लीडरशिप एंड द एंटायर कंट्री इज प्राउड ऑफ इट। इस वक्त महंगाई इतनी ज्यादा है और जॉबलेसनेस इतनी ज्यादा है कि ये जो बात करते थे 1 करोड़ जॉब्स देंगे, 1 करोड़ जॉब्स दी नहीं है, 1.5 करोड़ जॉब्स निकाल दी हैं लोगों को। देयर इज हंगर
एंड वी आर फीलिंग दैट इफ दिस गवर्नमेंट स्टेज लॉन्गर इट विल डिस्ट्रॉय पाकिस्तान. बेगम साहब पिछले इज अ लैंड ऑफ मेनी. आगे बेगम साहब पिछले दो सालों के अंदर जो है वो एक्सपोर्ट जो है वो 0% पे है. 25 मिलियन के करीब जो लोग जो हैं वो बेरोजगार हो गए हैं. महंगाई जो है वो डबल फिगर में चलेगी. इंडस्ट्री जो है वो बिल्कुल बंद हो गई है. लोगों की जेबें खाली हो रही हैं. मैं अफ्रेड है कि ये आने वाले दिनों में पाकिस्तान के अंदर एक खाना जंगी का सिलसिला ना पैदा हो जाए. बल्कि हम थोड़ा सा पीछे आते हैं. वी वर टॉकिंग अबाउट मरियम नवाज की जो 11 अगस्त की थी. आप भी उधर थी. हमने देखा टीवी पे कि आप कुछ आर्गूमेंट भी आपके साथ चल रहे हैं. लेकिन सवाल ये मेरा ये था कि पाकिस्तान की मोस्ट पॉपुलर लीडर इस वक्त मरियम नवाज है. उनके साथ रियासती दहशत गर्दी का मुजाहरा किया गया है. उनकी कार को हिट किया गया है. उस पर पथराव किया गया है. और ये एक सोची समझी मंसूबा बंदी के साथ किया था. लेकिन हमने ये नहीं देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से कोई उसका रिएक्शन आता. इतनी बड़ी लीडर, उन्होंने उधर आपको भी नहीं पता था कि वहां जाना है कि नहीं जाना. लोग अपनी मर्जी से उमड़ आए थे. जब मरियम नवाज निकलती हैं तो लोगों का प्यार और मोहब्बत इतना है. शी इज द मोस्ट पॉपुलर लीडर. लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क्यादत की तरफ से इस इंसिडेंट के बाद, इस रियासती दहशत गर्दी के बाद कोई एक्शन नहीं लिया गया. बल्कि उसको ये किया गया कि कैप्टन सफदर साहब ने एप्लीकेशन दे दी और सेशन जज के थ्रू जाके कोर्ट में कहा कि केस दर्ज किया जाए. अगर 10,000 बंदा उस थाने के बाहर पहुंच जाता नून लीग का, तो ये कैसे नहीं हो सकता कि वो वहां पे FIR ना दर्ज करे. तो क्या क्यादत किस बारे में क्या सोच रही है? आपको कोई इन्फॉर्मेशन है इस बारे में? क्यों इतना मेरा मत है कि चूंकि आपके कारकुन तो बहुत ही चार्ज आप हैं कि आपकी नाकाल होने के बावजूद हमने यहाँ पे ये बात आपकी काफी दुरुस्त है जी. मरियम नवाज इज अ वेरी पॉपुलर लीडर जी. और यकीन माने मैंने उनके साथ ट्रेवल किया है इन मेनी प्लेसेस जी जी. और मैंने देखा है तो वे एकदम अवाम, एकदम कुछ भी नहीं होता और एकदम अवाम पर झुरमट रखा हो जाता. They have hope for her because she is the daughter of Nawaz Sharif. Nawaz Sharif ko log bahut pyar karte hain. Nawaz Sharif, agar vote hai, to wo Nawaz Sharif ka hai. Maryam ko bhi pyar karte hain kyunki wo Nawaz Sharif ki beti hai. Aur we would, inshallah, Mia Nawaz Sharif aayenge is mulk mein, but we don't want him to come yet. At least I don't want him to come yet. I want him to come when we can get rid of this government or unka re-election announce ho jaye, and he should come and then lead the elections and take the majority which the people want him to take. Aisi majority aayegi ki aap hairan ho jayenge. Aur inshallah Muslim League N will have majority in every province. आप देखेंगे, because मियां नवाज शरीफ ने प्रूव करके दिया है कि जो उन्होंने कहा उन्होंने किया. And you will have such development in this country जो आपने कभी सोची भी नहीं. 5 साल में ऐसा हमने काम किया. With all our difficulties, every province of, we were in there in Punjab, every province, every district of Punjab had a very different look. People were so happy. Agriculturists were happy. Businessmen were happy. Everybody was happy. But, ye Johnson, Dhandli se jeeti hui hukumat hai. मेरे साथ धांधली हुई है. जहां जहां से मैं पूरे शहर से जीती गई और जहां पर देहात आया वहां से वो पूरा देहात में गए
जहां दूर दूर एरियाज थे वहां से मेरे मुखालिफ को जिताया। सो ऐसे धांधली की हुकूमतें कभी नहीं लंबी रहती, उनका उम्र कम है। अब इस वक्त ऐसा वक्त आ गया है, ऐसा वक्त आ गया है पाकिस्तान में कि पाकिस्तान में आप देखेंगे कि मियां नवाज शरीफ गवर्नमेंट विल कम बैक अगेन एंड ही विल लीड द एंटायर शो एंड यू विल सी कि पाकिस्तान की शक्ल कैसे बदल। बेगम साहबा, ये आपने बात की दांधली की, और ये तो खैर बहुत ही अभी ये वाज़े चीज़ है, इसमें दो राय नहीं है कि ये हुकूमत जो है, जो टोटली हम इमरान खान का एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 15 सीटें थी, तो उसको जितवाया गया मशीनों के थ्रू, जिसमें हमारी पाक फौज का भी बहुत माशाल्लाह किरदार है। इस तरह के 73 साल से वो यही सिलसिला जारी है इस मुल्क के अंदर। लेकिन सवाल सा बेगम साहबा ये पैदा होता है कि इसको सिलेक्ट किया गया, इमरान खान को एक मोड़ा बनाया गया, इसको कठपुतली के तौर पे लाया गया, लेकिन इन दो सालों में हमने देखा है कि मुल्क की इकॉनमी के तौर पे इस मुल्क को तबाह कर दिया गया है। अगर हम नज़र दौड़ाते हैं खारजा पॉलिसी की तरफ, तो हम आइसोलेटेड लगते हैं कि हम तन्हा रहे हैं। हमारा बहुत ही ब्रादर मुस्लिम कंट्री जो है सऊदी अरब, उसके साथ भी हमारे तअल्लुकात जो है बहुत कशीदा हो गए हैं। हम अगर देखें कि हमने अगर कश्मीर के लिए कोई करारदाद पेश करनी है, हमारे पास इस्लामी मुल्कों से 26 वोट भी नहीं हम बना सके कि वहाँ पर करारदाद पेश कर सके। हमारा जो कश्मीर पे था, जो हम शारक समझते थे, आज हम ये समझ रहे हैं कि कश्मीर हमारे हाथ से निकल गया, वो बिक चुका है इस हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के गठजोड़ से। तो बेगम साहबा, आप ये दो सालों में इस हुकूमत को आपने क्या कहेंगी इनकी कारकर्दगी के मुतलक, क्योंकि पिछले दिनों इमरान साहब का कामरान खान के साथ एक एंकर हैं निजी टीवी के, 2 घंटे का इंटरव्यू हुआ, वो तो बहुत बुलंद बाग दावे कर रहे थे कि यहाँ पे ये हो गया, शहद वहाँ की नहरें चल पड़ेंगी। आप क्या कहेंगी इन दो सालों में कारकर्दगी इस हुकूमत? देखें, जो नहरें चली हैं वो आप आवाम से पूछे जी, आवाम से पूछें कहां नहरें गई, किस तरफ गई। ये हर वक्त क्रिकेट की बात करते हैं। क्रिकेट ग्राउंड पर खेली जाती है, क्रिकेट खेलनी आती है इनको, हुकूमत करनी नहीं, हुकूमत करनी नहीं आती। और एक ही मैं बता दूं, आज तक इतनी खराब हुकूमत एक्सक्यूज मी, थोड़ा सा पानी पी लें आप जरा। हाँ जी, मैं पी रही हूँ जी, जी। इतनी खराब हुकूमत कभी पाकिस्तान में नहीं आई, और कभी हर काम हमारी बहुत अच्छी फौज है, इस अच्छी फौज को अपना काम करना चाहिए, और सियासतदानों को सियासत का पता होता है, एक्सपीरियंस का कोई शॉर्टकट नहीं होता। मियां नवाज शरीफ को एक्सपीरियंस है, मियां शहबाज शरीफ को एक्सपीरियंस है, इन लोगों को जो एक्सपीरियंस होता है ना उसके साथ बेगम साहब, मियां साहब को अगर ऐड कर दूं कि मियां साहब को मैं थोड़ा सा ऐड कर दूं कि मियां नवाज शरीफ का एक विजन है, उनकी पाकिस्तान को एक एक तरक्की याफ्ता मुल्क देखना चाहते हैं, पाकिस्तान को एक एशिया का टाइगर देखना चाहते हैं। नहीं, मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ जी। जब ये जद्दा में थे जी, मियां नवाज शरीफ ने कहा जी, मैं वजीर आजम नहीं बनना चाहता जी, मैं सिर्फ अपनी इंस्टीट्यूशन को मजबूत करना चाहता हूँ जी, जी। मैं अपनी जुडिशरी को मजबूत करना चाहता हूँ, मैं अपने लेजिस्लेशन को मजबूत करना चाहता हूँ, मैं अपनी एग्जीक्यूटिव को मजबूत करना चाहता हूँ, मैं डेमोक्रेसी को मजबूत करना चाहता हूँ। मुझे मियां नवाज शरीफ के वर्ड्स नहीं बोलते,
हर इंस्टीट्यूशन का अपना काम होता है, कभी कोई इंस्टीट्यूशन दूसरे के काम नहीं कर सकती। बिल्कुल दुरुस्त बात है। एक फौज को यही पता होता है कि ये मेरा दुश्मन है, इस दुश्मन को मैंने खत्म करना है, मगर एक सियासतदान को पता होता है कैसे मैंने सबको लेके चलना है। हर बंदे को अपना काम आता है और हर बंदे को अपना काम करना चाहिए। हमें आपकी फौज की सख्त जरूरत है, मगर उनको हमें जरूरत है उनकी उनके अपने एरिया में, जो फौज का काम है वो हमारी ज्योग्राफी की हिफाजत करना है। हमारा काम है, हमने अपनी आइडियोलॉजी की हिफाजत करना है, हमने अपने मुल्क को मजबूत करना है, हमने इकोनॉमिकली अपने मुल्क को आगे लेके जाना है। आज मोटरवेज का जाल देखें, अगर सड़कें नहीं होंगी हम कहीं नहीं पहुंच सकते, अगर सड़कें होंगी तो आपका टूरिज्म भी आगे जाएगा, अगर आपका सड़कें होंगी तो इकोनॉमिकली आपकी ग्रोथ होगी, अगर आपके पास सड़कें होंगी तो आप ट्रेड कर सकते हैं, अगर आपका आपके पास एक नॉलेज होगी कि किस तरह आपने बिजनेस करनी है तो आपका छोटे से छोटा बच्चा भी बिजनेसमैन बन सकता है। वी हैव टू बी इकोनॉमिकली स्ट्रांग, वी हैव टू बी रिच, वी हैव टू बी इक्वल टू द वेस्टर्न वर्ल्ड, वी हैव टू बी इक्वल टू अमेरिका, वी हैव टू बी इक्वल टू चाइना, वी हैव टू बी इक्वल टू एवरीबडी। वी कैनॉट डेवेलप विदाउट डेवेलपमेंट इन आवर माइंड। इट इज नॉट पॉसिबल, इट्स ओनली पॉसिबल इफ वी कीप इन आवर माइंड दैट इफ वी आर नॉट इकोनॉमिकली डेवेलप्ड वी कैनॉट प्रोग्रेस। बिल्कुल सर, हैव टू प्रोग्रेस प्रोग्रेस जी। पिछले दिनों मियां नवाज ये ऐसे नजर आया कि वो सियासत में मुतहरक हुए हैं। इस सिलसिले में मियां नवाजी साहब ने मौलाना फजल रहमान को एक ही दिन में दो मरतबा फोन किया और जनाब बिलावल भुट्टो से भी रابطے कायम हुए। आप कैसे देख रही हैं आने वाले दिनों में कुछ सियासत का, क्या मुत्तहिदा अपोजिशन हम देख रहे हैं इसके लिए काल दी जाएगी अवाम को, या कैसे सूरत हाल आप देख रही हैं? और साथ में आपको जरा थोड़ा सा तारफ करा दूं, हमारे साथ इस वक्त आमना अकील खान साहबा हैं, ये आप इनको जानती होंगी शायद, और साथ हमारे ये हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के न्यूयॉर्क की वोमन विंग्स की फरीदा खान साहबा हैं, और इन्होंने बहुत काम किया है जमहूरियत के लिए, और 45 ईयर से ये अमेरिका के अंदर जमहूरियत के लिए आवाज़ उठा रही हैं। जी बेगम साहबा, Somebody else is on the line? Yeah, everybody is here. They wanted to hear you though. I missed the question. The question was there. I missed the question. Okay, I'm going to repeat the question for you. कि पिछले दिनों ऐसा नजर आया कि मियां नवाज शरीफ साहब खुद मुतहरक हुए हैं सियासत के अंदर, पाकिस्तान की सियासत के अंदर, और उन्होंने मौलाना फजल रहमान को एक ही दिन में दो टेलीफोन किए और उसके साथ बिलावल भुट्टो जो है उनसे भी रابطہ कायम किया उन्होंने। इसकी कोई खास वजह नजर आ रही है? क्या हम देख रहे हैं कि कोई मुत्तहिदा अपोजिशन के तौर पर आ रहे हैं, या कोई चेंजिंग आनेगी, या पब्लिक को मेरा मत है कि बाहर लाने की, क्या कैसे देख रही है ये इनका कॉल्स को आप? हमें नजर आ रहा है कि मियां साहब अब कई चीजों में डायरेक्टली खुद चीजों को ऑपोजिशन को आगे लेके चल रहे हैं। ठीक है, और आई थिंक इट इज अ वेरी पॉजिटिव थिंग। वी नीड दिस काइंड ऑफ, बिकॉज मियां नवाज शरीफ इज आवर लीडर, मियां नवाज शरीफ इज एवरीबॉडीज लीडर, एवरी मुस्लिम लीगर्स, इट इज PMLN आवर लीडर, सो वी आर वेरी हैप्पी दैट ही इज टेकिंग द पार्टी फॉरवर्ड एंड वी नीड him to take the party forward. और उसके अंदर एक चीज मैं बिल्कुल क्लियरली एक चीज कहना चाहती हूँ, कभी जहन भी कोई सोचे ना कि इस पार्टी में कोई रिफ्ट है, या नवाज शरीफ
मियां शबाज शरीफ, हमजा, मरियम बीबी, एवरीबॉडी इज टुगेदर। एक चीज में बिल्कुल क्लियर आपको बताना चाहती हूँ, और इन दिस कंट्री वी विल ऑल हैव टू सिट टुगेदर। एब्सोल्युटली। सिट एंड लाइक वी व्हेन वी मेड एआरडी, वी ऑल सैट टुगेदर, एंड बेनजीर साहिबा एंड मियां नवाज शरीफ, दे सैट एंड दे ब्रॉट इन द मिसाके जमहूरियत एग्रीमेंट किया था ना, मिसाके जमहूरियत, और उस मिसाके जमहूरियत में हम भी वहां थे जी, और बैठ के इन्होंने डिसाइड किया और फिर मुल्क को आगे लेके चले। लड़ाइयों से मुल्क आगे नहीं चलते, आपस में मिल के मशवरा करके मुल्क आगे चलते हैं, और दैट इज वॉट इज रिक्वायर्ड इन पाकिस्तान एंड दैट इज वॉट पाकिस्तान नीड्स। आपने देखा है कि इस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर है वो किसी से मशवरा भी नहीं करना चाहते, किसी से बात भी नहीं करना चाहते, वो सोचते हैं कि वो अकले कुल है। अकले कुल कभी कोई नहीं होता, ये मशवरा करने से सस्ता नशा करेंगे तो इस अकले कुल आ जाती है ना, सस्ते नशे का असर आप जो बड़ी देर तक रहते हैं। अल्लाह ताला हमारी कौम को भी, हमारे कौम के नौजवानों को भी इस इल्लत से दूर रखे, क्योंकि वजीर आजम साहब तो अफोर्ड कर सकते हैं कि गरीब फैमिली का बंदा जो इस नशे में आके कहाँ अफोर्ड करेगा। बरकत, थोड़ा सा प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, हमारे आमना है, आमना आपसे एक सवाल करना चाहती है। जी आमना, माइक खोलें जरा अपना। ओके, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, इट्स लवली टू सी यू आमना, क्या हाल है? इट्स लवली टू सी बोथ द लेडीज, इट्स रियली वंडरफुल मी। बल्कि मैं आप खावर साहब को बताना चाहूंगी कि जब मैंने पॉलिटिक्स का स्टार्ट किया तो आंटी तहमीना दुल्ताना वाज द फर्स्ट लेडी whom I met in politics, और जिनको मैंने लीडर्स में से, कायदीन में से सबसे पहले मैं जिनको मिली, जिन्होंने मुझे बूस्ट किया, इंस्पायर किया, शी इज रियली माई आइडियल पर्सनैलिटी, और मैं इनको बहुत ज्यादा फॉलो करती हूँ, एक्नॉलेज करती हूँ। और आंटी की पर्सनैलिटी एक ऐसी है कि, और इतनी इन्होंने पार्टी के लिए जदोजहद की है कि जब से मियां नवाज शरीफ है तो तब से ये नाम भी नहीं भूला जा सकता कि तहमीना दुल्ताना है। तो ये जो इनकी काविशें हैं पार्टी के साथ, इतनी पुरानी हमारी मतलब अगर मैं मुझे कोई मशवरा लेना हो या मुझे कोई चीज की समझ ना आ रही हो तो आई ऑलवेज लुक फॉरवर्ड टुवर्ड्स आंटी, बिकॉज बहुत ही ज्यादा इन्होंने पार्टी को सर्व किया है, बहुत लॉन्ग टाइम सर्व किया है, जब से पीएमएलएन नवाज शरीफ साहब के साथ चल रही है तो मैंने आंटी को ही देखा है, हर जगह हर तरह के सख्त से सख्त तरीन दौर में भी आंटी आगे से आगे बढ़ती आई है। तो मेरा सबसे पहले तो सलाम है आंटी को, और मैं क्योंकि सबसे पहले बिहारी गई थी और मैं आंटी को मिली थी क्योंकि मुझे इनसे बहुत प्यार है, तो मुझे ये था कि आज का शो, हालांकि आई वाज मैंने कहा मैं आंटी को जरूर ज्वाइन करूंगी इस शो पे। तो आंटी आपकी ही हम एफर्ट्स फ्रॉम द बिगिनिंग, आप ना देखें आप हमें जेलस कर रही हैं, जो आंटी के साथ आप के साथ मोहब्बत है हमारी भी उतनी मोहब्बत है, और जमहूरियत के लिए जितना काम बेगम साहबा ने किया है, मेरा मतलब मिसाल आप हैं, ये इनका पूरा फैमिली, बल्कि अगर बैकग्राउंड देखे तो जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान के लिए, तहरीक पाकिस्तान के लिए, तो ये हमारी भी प्यारी हैं, हम आपको छीनने नहीं देंगे, अपना जताएं हमारा भी। बिल्कुल बिल्कुल जी, मेरे ख्याल में जितने भी पीएमएलएन में लोग होंगे, जो भी इवन ऑल ओवर द पार्टीज, जितनी भी पार्टीज इस वक्त हैं, क्योंकि लोग तो स्विच करते रहते हैं एक पार्टी से दूसरी पार्टी, जो भी चीजें होती हैं, मगर कुछ ऐसी डायनामिक पर्सनालिटीज होती हैं, उन डायनामिक पर्सनालिटीज में से एक आंटी की पर्सनैलिटी है, बिकॉज शी इज वेरी हार्ड कोर पर्सन, शी ऑलवेज फाइट विद द सर्कमस्टांसेस, शी नेवर स्टेप बैक, शी स्टेड विद द वन पर्सन एंड शी ऑलवेज लाइक स्टिक टू them, she is very loyal to her profession with the people, even Bihari ke kareeb ya kahin par, even Punjab mein अगर आप सिर्फ पूछ लें तो मीना दुल्ताना आंटी का डेरा भी बता देंगे, घर भी बता देंगे, नंबर भी बता देंगे, शी इज दैट मच अवेलेबल टू एवरी पर्सन। मुझे ऐसे लीडर्स बहुत पसंद है, इसलिए मैं आंटी को बहुत ज्यादा रिगार्ड करती हूँ कि अगर आपने आंटी को एक्सेस करना है, इट्स नॉट हार्ड, शी इज ऑलवेज अवेलेबल, आंटी का डेरा इज ऑलवेज वेलकमिंग टू एवरी वन, और माशाल्लाह हर कोई, हर एक को मिलती है, सुनती है, सो आई
आई वॉन्ट के मैं उनकी अप्रिसिएशन करूं, और लाइक आज हमें इन्होंने टाइम दिया हमारे इस प्रोग्राम पे, तो वेलकम। अमना बेगम साहबा की जमहूरियत के लिए जो खिदमत है, आई वुड लाइक टू इंक्लूड हियर, अमना यू आर वेरी काइंड, रियली आई मीन योर वर्ड्स हैव रियली गिवन मी स्ट्रेंथ, मोर स्ट्रेंथ, बट थैंक यू सो मच। आई एम नॉट रियली वर्दी द वर्ड्स यू हैव यूज्ड, बट आई हैव ऑलवेज डन माय ड्यूटी टू माय कंट्री, to my leadership, and to all the young ladies and gentlemen who we have worked together. But Amna, you are such a strong lady. This is something we have to work together, and something which we have to carry forth, and each one of us have to hold each other's hands and carry forth the work. Absolutely. Work never should stop, and you all have to, you know, take it from, I mean, I'm still there, but one never knows, but you have to carry it on all the time. Inshallah. Okay? Inshallah. And thank you for all your kind words. Thank you very much. Farida, you really made me feel good. Farida, aap Begum sahab se kya kehna pasand farmayenge? Farida, meri awaaz aa rahi hai aapko? मेरे ख्याल में फरीदा जो है शी इज हैविंग सम प्रॉब्लम्स विद द इंटरनेट। हाँ जी बेगम साहबा, ये आने वाले दिनों में आप क्या देख रही हैं कि पाकिस्तान की जो क्या? अस्सलाम वालेकुम जी, गो अहेड फरीदा। जी मेरी आवाज आ रही है आपको? बिल्कुल आ रही है, आ रही है। हेलो जी, जी आवाज आ रही है फरीदा आपकी? अच्छा, मेरा कुछ मेरा ख्याल नेट का मसला आ रहा है। जी जी गो हेड। ठीक है गो हेड। तो पहले तो मैं आपसे सलाम करती हूँ, और बेगम दौलताना साहिब, तहमीना साहिबा, आपकी खिदमात जो जमहूरियत के लिए या अपनी पार्टी के लिए हैं उसे कोई इनकार नहीं है। आपने जिस तरह बेबी कलसूम साहिबा के साथ और जिस तरह मियां साहब के साथ शोल्डर टू शोल्डर वर्क किया है, वो किसी से ढका छुपा नहीं है। इसके लिए तो मैं भी आपको सलाम करती हूँ। ठीक है जी, थैंक यू सो मच। मैं असल में बात ये करना चाह रही थी आपसे कि आजकल जो कुछ हो रहा है जमहूरियत को लेके, और जिस तरह बीबी मरियम साहिबा को हरास किया जा रहा है उन पे मुकदमात करके, उन पे हमला करके, तो आपको क्या लगता है कि आपको ज़िया और मुशर्रफ दौर याद नहीं आ रहा होगा कि ये बिल्कुल वो आमरियत वाला दौर है जिस तरह पॉलिटिकल जमहूरी वर्कर्स को कैद भी किया जा रहा है, उन पे मुकदमात भी बनाए जा रहे हैं, उनके साथ ज्यादतियां भी हो रही हैं, जेलों में भी रखा जा रहा है, तो आप इस सिलसिले में क्या कहेंगी कि आज ये जमहूरी दौर चल रहा है या एक आमरियत का दौर चल रहा है? जरा आखिरी लाइन आपकी क्लियर नहीं हुई। क्या जो हमला मरियम पर किया गया है का दौर चल रहा है या जमहूरियत का दौर चल रहा है? उनका क्वेश्चन ये आखिरी जो था, क्या ये अमरीका दौर चल रहा है? टोटल आप हैरान होंगे जिस तरीके से हमारे एहसन इकबाल को, हमारे खाकान अवासी को, साद रफीक साहब को, हमारे, मैं अब कितनी लंबी लाइन है, मैं किन किन का नाम लूं जिनको के और उन्होंने बिहाइंड बार्स किया है, मरियम बीबी को, आई मीन यकीन माने मियां साहब का एक ऑपरेशन होना था लंदन में, हार्ट ऑपरेशन, और उनकी जो आर्टरीज है दे आर सो फाइन कि अगर उनका हार्ट का ऑपरेशन होता है तो वो आर्टरीज एनी टाइम दे ब्लीड, तो बड़ा इनका डेंजरस किस्म का ऑपरेशन होता है, ओनली जिस सर्जन से करवाते ही वेरी मच वांटेड कि उनकी बेटी भी उनके साथ हो। आई मीन जस्ट इमेजिन दे डिड नॉट अलाउ द डॉटर टू कम देयर, और ही इज वेटिंग फॉर दैट हार्ट ऑपरेशन इन लंदन। तो
अब ये कहना कि यहाँ जमहूरियत है, यहाँ जमहूरियत नामी कोई चीज नहीं, जो बोलता है उसको एक कीमत अदा करनी पड़ती है, और हम बोलते भी हैं, हम कीमत भी अदा करते हैं और कीमत अदा करते रहेंगे, क्योंकि ये पाकिस्तान बना ही मुसलमानों के लिए है और मुसलमानों के लिए इसको जिंदा रखना है, और इसके लिए अगर हम लोगों को कुर्बानी चंद लोगों को देनी पड़ी हम जरूर देंगे। पहले भी मैंने 10 दफा जेल में गई हूँ, और जेलों में जाना अपने लोगों के लिए तकलीफें उठाना हमारे लिए कोई नई चीज नहीं है, और ये तकलीफें मुझे जी जमहूरियत के लिए तकलीफें। आपको मैं ये बताना चाहती हूँ कि पाकिस्तान में अफसोस ये है कि यहाँ पर ये बात जो बार बार की जाती है जमहूरियत की, हमारे मुल्क में जमहूरियत का वक्त बड़ा थोड़ा रहा है, ज्यादा यहाँ पर आमरियत ही रही है, और इस आमरियत के अंदर हम लड़ते रहे हैं जमहूरियत के लिए, और यकीन माने इस वक्त हमारे बड़ी ख्वाहिश है कि मियां नवाज शरीफ की जिंदगी और सेहत हमें बहुत ज्यादा मुकद्दम है, और हम चाहते हैं कि वो सलामत रहें और इस मुल्क को सही सिमत की तरफ चलाते रहें। हमारा ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि उनको हम यहाँ बुलाएं और ये लोग फिर जेल में डाल दें, नहीं, हम उनको सलामत देखना चाहते हैं, and we want him to be alive, we want him to be strong, and we want him to be there to run this country with experience, with that can make Pakistan a very strong country. Every time he comes, there is strength in Pakistan. Every time he comes, there is development and economically there is a boom in Pakistan. That's true. I can only say that some people who want Pakistan to fail plan his that he should not be here. Those people who want Pakistan to develop should always work for Pakistan's development. You might be in any part of the world, but every Pakistani who has any link with this country will always dream of one thing, that Pakistan should be strong. And that is the dream of every Pakistani, wherever they might be. Because they would like one thing, that aakhirkar kabhi hamare mulk se hame thandi hawa aaye. Hum mulk mein kai saalon baad bhi jayein, magar hamare mulk se hame thandi hawa aaye. और हमारे मुल्क से हमें ये नजर आए कि ऐ मेरे मुल्क, तुम तो खैरियत से हो, तुम तो तरक्की कर रहे हो, हम ना जा सके वापस तो कोई बात नहीं, जब हमारे बच्चे कभी जाएंगे उनको तो ठंड नजर आए पाकिस्तान से, हम जरूर सैक्रिफाइस करेंगे, हम एक एक मुस्लिम लीगी सैक्रिफाइस करेगा, पाकिस्तान को मजबूत करेगा, क्योंकि ये फर्ज है हमारा इस मुल्क के ऊपर, इस मुल्क के लिए हम वो फर्ज निभाएंगे। मेरे बाप ने भी निभाया, मेरे दादा ने भी निभाया, और वो भी अंग्रेज की जेल में रहे, 3 महीने जेल काटने के बाद उनके कान का एब्सेस फट गया एंड ही डाइड। मैं मेरे अंदर भी वही खून है, अपने बुजुर्गों का खून है, और मेरा फेथ in my leadership in Nawaz Sharif is very strong, because mera leader apni jaan is mulk ke liye dene ke liye bhi taiyar hai, magar main chahti hu uski jaan istemal ho mere Pakistan. Ek baat karna chahti hu ki mujhe awaz nahi clear aa rahi, ek baat aur main karna chahti hu, mujhe awaz clear nahi aa rahi, please ji bolo Farida. Ek baat
फरीदा आपके इंटरनेट में कुछ प्रॉब्लम है, तो आप जब इंटरनेट करेंगे तो मीनवाइल हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के चीफ ऑर्गेनाइजर हैं फ्रॉम न्यूयॉर्क, जनाब राजा रजाक साहब। राजा साहब अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम बेगम साहबा, क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम, आप खैरियत से हैं? देखिए जहाँ जहाँ भी बैठे हैं आप लोग, आप PMLN का नाम लेते हैं, हमारे नवाज शरीफ और मरियम बीबी का नाम लेते हैं, हमें बड़ी खुशी होती है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और हम ना आप सिर्फ ये कि खवातीन की आइडियल है, मगर हम जो मर्द हजरात हैं वो आप हमारी भी आइडियल हैं, और जितनी माशाल्लाह जुर्रत और बहादुरी से आप इस पार्टी को हमेशा से लीड किया है वो हम सब के लिए काबिले फख्र है। और जब 11 अगस्त को आपको आपको देखा नैब की अदालत में, तो आपको देख के एक हौसला आया कि आप आ गई हैं, तो इंशाल्लाह ताला जो है ना वो संभाल लेंगी। तो और मैं तो अपने पार्टी के लिए, अपने लीडर के लिए, अपने पाकिस्तान के लिए, मुस्लिम लीग के लिए हमेशा हाजिर हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और हमें फख्र है खावर साहब और फरीदा बीबी और आमना, मुझे जाती तौर पे फख्र है कि ये भी राजपूत हैं, मैं भी राजपूत हूँ, तो वो एक मैं भी राजपूत हूँ। एग्जैक्टली, तो ये जो खानदानी जो जुर्रत और एक हमें मिली हुई है विरसे में, हम उसके मुताबिक ही अल्हम्दुलिल्लाह चलते हैं। आप 30 साल से ज्यादा पूरा, वैसे तो पूरी एक स्ट्रगल है आपकी पूरी फैमिली की, जैसे आपने शुरू से बताया, और आप भी इन 30 सालों में 37 years, almost 40 years, you know, yeah, अल्लाह ताला आपको जिंदगी दे और हम इसकी सेंचुरी पूरा करना चाहते हैं बेगम साहबा। But I have struggled for 37 years, but my age is 45. नहीं बिल्कुल, आप आपकी हिम्मत और जुर्रत नहीं बेगम साहब, मैं तो समझ रहा था कि 39 एंड स्टिल होल्डिंग। माशाल्लाह। तो इसमें इसमें मेरा अब मैं क्वेश्चन करूंगा इसकी नैब गर्दी के वाले से, कि जिस तरीके से मरियम नवाज शरीफ साहबा पे असैसिनेशन अटेम्प्ट हुई, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने उनको बचाया। मैंने ये चीजें प्रपोज भी की थी कि मुस्लिम लीग को चाहिए कि वो यूनाइटेड नेशन और स्कॉटलैंड यार्ड को इन्वॉल्व करे इस की इन्वेस्टिगेशन के लिए, जिस तरीके से बेनज़ीर भुट्टो शहीद का जब इंसिडेंट हुआ था तो उनको इन्वॉल्व करके उनसे इन्वेस्टिगेट करवाया गया था। तो मैं समझता हूँ कि ये बच जाना बड़ी खुशकिस्मती है, मगर मैं समझता हूँ कि इस इश्यू को यूनाइटेड नेशन के लेवल तक इसकी इन्वॉल्वमेंट होनी चाहिए। मरियम पाकिस्तान का फ्यूचर है इंशाल्लाह ताला, तो उनके इस जो उन पे अटेम्प्ट किया गया इसको मेरे ख्याल में लाइटली नहीं लेना चाहिए और इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, इसको बिल्कुल हाईएस्ट लेवल पे उठाना चाहिए। तो पार्टी में इसके बारे में कुछ है कोई राय? यू आर राइट, बिकॉज इंडीड अ बुलेट प्रूफ कार कैन नॉट, उसका ग्लास नहीं टूट सकता, उसकी विंड स्क्रीन नहीं टूट सकती, स्टोन्स के साथ विंड स्क्रीन नहीं टूट सकती। आई थिंक अ बुलेट वॉज यूज एंड आई डोंट थिंक दे हैव वेरी पॉजिटिव व्यूज। जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है आई थिंक बहुत कल्ट हो रहा है, और मरियम बीबी इज द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान एंड शी इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग यंग लेडी, वेरी स्ट्रॉन्ग यंग लेडी, जो माँ बाप की उसके अंदर बेहतरीन क्वालिटीज हैं। और आई एम वेरी प्राउड टू से कि मियाँ नवाज शरीफ हैज ट्रेंड हर एंड ट्रेंड हर वेरी वेल, और अपनी माँ की भी बेहतरीन क्वालिटीज ऑफ ब्रेवरी, ऑफ इंटेलिजेंस, ऑफ
ऑफ द वे शी हैज बीन ग्रोन अप और जिस तरह उसको डेवलप किया गया है, शी हैज द क्वालिटीज ऑफ बोथ हर पेरेंट्स. मैं तो उसको बहुत मीन थ्रू द इयर्स आई हैव सीन हर ग्रो एंड आई एम वेरी प्राउड टू से दैट शी इज अ वंडरफुल यंग लेडी. इसमें एक चीज मैं ऐड शी इज एन एसेट फॉर पाकिस्तान. इसमें मैं एक चीज ऐड कर दूं, आप ताहिर हनफी साहब को जानती होंगी जो पार्लियामेंट में तकरीबन 30-35 साल उन्होंने सर्व किया. ये किसी का माइक जो है ना वो अच्छा सही हो गया. मैं कह रहा था कि आप ताहिर हनफी साहब को जानती होंगी, वो पार्लियामेंट में उन्होंने 35 साल सर्व किया है और उन्होंने एक बड़ी प्यारी चीज एक लिख के मुझे भेजी है, मैं वो आपके साथ शेयर करूंगा. वो कह रहे थे कि पाकिस्तान से कांटेक्ट किया जा रहा है बाहर के ममालिक से इंक्लूडिंग फ्रांस एंड जर्मनी, कि हमें वो स्टोन चाहिए जो एक बुलेट प्रूफ गाड़ी के शीशे जो है ना वो तोड़ दे, क्योंकि इतनी ताकतवर तो गोलियां हमारे पास नहीं है. तो ये पत्थर इतने ताकतवर पाकिस्तान ने जो पैदा किए वो हमें पत्थर जो है ना वो एक्सपोर्ट करें. आई मीन दे वांट सच अ गन जो बुलेट प्रूफ शीशे को तोड़े. नहीं मैं उन्होंने वैसे एक लाइटली वे पे लिखा है कि ये जो कह रहे हैं ना कि वो जो वो पत्थर से टूट गए के पत्थर से टूट गए हैं, तो बाहर वाले जो ममालिक है वो पाकिस्तान से राबते कर रहे हैं कि हमें वो पत्थर चाहिए जो इतने मजबूत हैं कि जो गन से ज्यादा भी डैमेज कर रहे हैं शीशा वो जो तोड़ दे पत्थर. हाँ जी मेरा मतलब है बिल्कुल बिल्कुल आई एग्री विद यू कि इस तरह के ऐसा कोई पत्थर तो है नहीं जिससे. और बिलीव मी मैं वहां पर थी, मेरे सामने सब कुछ हुआ और हम में से किसी के पास पत्थर नहीं थे. पत्थर वहां ही रखे हुए थे जहां उन्होंने डिगीज खोल खोल के दिखाए जहां फाइलें थी. और फाइलें तो हुकूमतों के पास होती है, हम पॉलिटिकल वर्कर्स के पास तो नहीं होती. नहीं बेगम साहब, लेकिन ज्यादती ये हुई है कि जो कारकुन थे वो खाना खा रहे थे और बिल्कुल मेरा मत है कि आम कारकुन थे वो एक जज्बे और जुनून और जोश के साथ वहां पे आए थे और जो इंतहाई तशद्दुद किया गया उन पे. आई मीन जमहूरियत के अंदर ये बातें नहीं होती, जमहूरियत अपने वो लीडर के लिए इजहार यकजहती के लिए आए थे. और आज पूरा सोशल मीडिया जो है बड़ा पड़ा है कि उन पे जिस किस्म का तशद्दुद किया गया छोटे मासूम बच्चों पे ना, उन कारकुनों पर तशद्दुद किया हुआ है और उनको अभी तक जेलों में डाला हुआ है जी, उन पे तशद्दुद करके जेलों में डाला हुआ है जी बिल्कुल. खुद सोचे तो ये मेरा मतलब है कि कोई आप सोच सकते हैं कि कोई इंसाफ हो सकता है इस मुल्क में? उनको जेलों में डाला हुआ है. बेगम साहब अगर इंसाफ होता तो यहाँ पे तीन वक्त के प्राइम मिनिस्टर के साथ जो ज्यादती इन्होंने की है, मेरा मतलब है कि दुनिया में इसकी तारीख नहीं मिलती है. और उसके बाद इस जुल्म का सिलसिला यहाँ तक चला है कि नैब और हकूमत और एस्टेब्लिशमेंट का ये गठजोड़ जो है उसके जरिए एक नामजद जो आई मीन मुंतखब जो वजीर आजम थे उनकी किरदार कशी का या उन पे केसेस का या उन पे हर चीज का जो सिलसिला बनाया गया, ये बदकिस्मती है हमारे मुल्क की और आने वाली नस्लों की भी. हम शर्मिंदा हमें उनसे कि हमारे मुल्क के अंदर इसीलिए मैं कहती हूँ ना आपको कि हम लोग जो काम कर रहे हैं, हम लोग जो काम कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए और PMLN में हम जो जद्दोजहद कर रहे हैं फॉर मियां नवाज शरीफ, हम इसलिए कर रहे हैं कि हमें हमारे साथ जो हो हम अपनी कौम के सामने शर्मिंदा ना हो. हम अपनी कौम के सामने ये कह सके कि हमने आखिरी लम्हे तक आखिरी सांस तक हमने जद्दोजहद की. हम अपने मुल्क के सामने, अपनी कौम के सामने, अपनी पार्टी के सामने और मियां नवाज शरीफ की जो सेहत है, जिस तरह की सेहत थी
और ये बात करते हैं कि इनके प्लेटलेट्स, he was in services hospital, it was a governmental hospital, right. All his tests were done by the government, all the tests were done in Shaukat Khanam hospital which belongs to the prime minister, all the tests were done there, for god's sake, kisi ek cheez pe to khade raha kare, hamare koi इत्तफाक में नहीं हुए थे टेस्ट, हमारे कोई वहां पर रायवंड में जाके उस हॉस्पिटल में नहीं हुए थे टेस्ट, ये सारे शौकत खानम सर्विसेज हॉस्पिटल उधर जाके टेस्ट हुए। बेगम साहब मेरे प्लेटलेट्स बहुत लो थे जी, और मैं एक बात कहना चाहती हूँ, मेरे मियाँ के भी प्लेटलेट्स लो हुए थे, आई टुक हिम टू नॉर्वे, the plane with which I took him to Norway, I brought him in the same plane, PIA ke plane mein leke gayi thi aur PIA ke plane mein main wapas leke aayi thi, because I took him alive and I brought his dead body. Agar platelets settle na ho, if you take too long, the person dies. To Mia sahab agar theek ho gaye, instead of saying कि अगर वो बेहतर हो गए, थोड़ा सा अल्लाह का शुक्र है वॉक कर रहे हैं, उनकी एक एक पिक्चर इनके ऊपर मुसीबत बन के गुजरती है, उनकी तो तस्वीर तक नहीं ये बर्दाश्त कर सकते, अंदर से ये इतने खोखले हैं, इतने वीक है, इतने खोखले हैं, हम तो तस्वीर देख के अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, अब ये लोग तस्वीर देख के, ये खोखले लोग, इनकी जान निकलती है कि अगर ये वापस आ गए इन हिज फुल स्ट्रेंथ, व्हाट विल हैपन। बेगम साहब मेरा एक, बेगम साहब मेरा क्वेश्चन है आपसे, पिछले दिनों टीवी एक शो है, वहां पे एक सहाफी हैं हारून रशीद के नाम से, वो ये बात कर रहे थे कि ये 500 मिलियन डॉलर जो रुपया है या डॉलर्स है वो जमा करा दिए स्टेट बैंक में, और एक डील लेके मियां साहब जो है वो बाहर गए, 500 मिलियन जो बैंक में जमा कराया। दूसरी जो एक जो खबर आ रही थी कि इन्होंने 5 साल का कोई मुआदा किया है, वो मुआदा करके ये बाहर के मुल्क गए हैं, आपके पास क्या कहेंगे इस बारे में आप? हर वक्त ये ऐसी बातें करते रहते हैं, पता नहीं कभी तो कोई तारीफ कर रहा होता है और कभी ये कह रहे होते हैं कि जी ये मुआदा किया वो मुआदा किया। मैं सिर्फ एक बात कहूंगी, कोई मुआदा है ना तो सामने लाए, कोई लिखत पढ़त होगी ना, कोई साइन होगा ना, सामने ले आए। हां जी, कभी कहते हैं चले गए भाई, अब कहते हैं वापस बुलाएंगे, अभी कभी कुछ कहते हैं, जो मर्जी करना करो, हम पाकिस्तान के साथ हैं, हम नवाज शरीफ के साथ हैं, हम मुस्लिम लीग एन के साथ हैं और रहेंगे, हमें पाकिस्तान डेवलप चाहिए, हमें इस मुल्क का गरीब आदमी तरक्की में चाहिए, हमें पाकिस्तान को ऐसा चाहिए कि हमारे लोग बाहर ना जाए, बाहर रोजगार ना लेने जाए, इस मुल्क में इतनी रोजगार हो कि वो यहाँ फैक्ट्रीज लगाए। मैंने मियां नवाज शरीफ के वक्त में कॉमसेट यूनिवर्सिटी बनवाई, मैंने मियां नवाज शरीफ के वक्त में 125 बेड का मेरा गंदा सा पुराना हॉस्पिटल था, मैंने वहां पर 440 बेड्स का एयर कंडीशन एंड सेंट्री हीटेड हॉस्पिटल बनवाया, मैंने इंडस्ट्रियल स्टेट बनवाई इन मियां नवाज शरीफ टाइम और शहबाज शरीफ टाइम, इन दोनों भाइयों ने मुझे पढ़ दिए डेवलपमेंट के लिए, मुझे तो मेरे लीडर्स बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि मेरा गरीब आदमी उसके लिए फायदा देते हैं। इंशाल्लाह हम आगे भी काम करेंगे, हमें किसी से डर नहीं, डर है तो अल्लाह से है, हम मुसलमान हैं, हम डरते सिर्फ अल्लाह से हैं, हम बंदे से नहीं डरते, क्योंकि वक्त सिर्फ मुकर्रर है तो अल्लाह जो वक्त मुकर्रर होगा, इन लोगों से कुछ ना किया गया ना कर सकते हैं, ना ये इस काबिल है कि कर सकते हैं, व्हाट हैव दे डन, टेल मी,
विक्टिमाइजेशन के अलावा इन्होंने कुछ किया? टेल मी, हमने किया Nothing. हम जिस सड़क पे जाते हैं हम बोलते हैं हमने काम किए हैं. आई एम प्राउड टू से दैट वी हैव वर्क्ड फॉर पाकिस्तान एंड टिल वी आर अलाइव वी विल कीप ऑन वर्किंग फॉर पाकिस्तान. नवाज शरीफ शुड ऑल्सो ऑलवेज बी सेड जिंदाबाद. ही इज द सन ऑफ द सॉयल एंड ही हैज प्रूव्ड इट. Not once, many times. अर्शद आप क्या कह रहे थे? अर्शद जरा माइक खोले अपना. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामुअलैकुम. तहमीना दौलताना हमारी ग्रेट लीडर जिनसन हमारे साथ हैं, बहुत शुक्रिया. एक वक्त था जी 90s में हम गाड़ियों के आगे पीछे मोटरसाइकिलें दौड़ाते थे, उस वक्त हमारी ख्वाहिश होती थी हमारी तरफ देख लें, तो आज हमारे साथ बैठी हैं ये हमारी खुशकिस्मती है. मैं आपसे ये सवाल करना चाहता हूँ कि हमें मालूम है कि मरियम नवाज पर एक हमला हुआ, उनकी विंड स्क्रीन पे, उनकी गाड़ी की विंड स्क्रीन पे दर्जनों के हिसाब से पत्थर लगे, लेकिन दो निशानात गोलियों के हैं जो कि ताज्जुब पैदा करते हैं, वो पत्थरों के हो नहीं सकते, वरना दर्जनों के हिसाब से निशानात होते. तो ये तो बात अपनी जगह पर मौजूद है, उसकी इंक्वायरी भी होनी चाहिए. हमारे वर्कर्स जो है, जो उस वक्त में प्रोग्राम सुन रहे हैं, वो आपसे बार बार एक सवाल कर रहे हैं. मैं सबसे पहले उसकी तरफ आना चाहूंगा कि पार्टी को तंजीम साजी की अशद जरूरत है इस वक्त में. पार्टी को इन लाइन होना चाहिए, पार्टी के अंदर जो ना लीडरशिप के पैराहे बनने चाहिए, या सेकंड थर्ड फोर्थ कमांड लीडरशिप होनी चाहिए. पार्टी के अंदर तंजीम साजी उस तरीके से नजर नहीं आती, नजर नहीं आ रही जिस तरीके से होनी चाहिए. क्या बात करेंगे इसके ऊपर आप? पार्टी में तंजीम साजी हो रही है और अल्लाह के फजल से आप देखेंगे कि किस तरीके से ये तंजीम साजी हमारे पूरे हर डिस्ट्रिक्ट में हो रही है, और हर डिस्ट्रिक्ट में आप देखेंगे कि किस तरीके से वो वर्कर्स ऑर्गेनाइज होके इस मुल्क में निकलेंगे. क्योंकि इस वक्त सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन फॉर पार्टी इलेक्शंस नहीं चाहिए, हमें तो ये चाहिए कि हर भूखे को हम रोटी कैसे दें. जब ये कोरोना वायरस का हुआ तो हम लोगों ने अपने अपने इलाकों में सबसे पहले अपने लोगों को हमने पैकेट्स बना के और वहां पहुंचाए. ये भी ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू ही पहुंचाए, बिकॉज विदाउट ऑर्गेनाइजेशन यू कैन डू नथिंग एंड विद ऑर्गेनाइजेशन यू कैन टच राइट टू द विलेज. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड वी आर डूइंग इट एंड यू विल सी कि इसका कितना अच्छा इफेक्ट होगा एवरीवेयर. बेगम साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अमेरिका से, कैलिफोर्निया से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा जनाब नैयर चौधरी साहब. अगर आप अपना माइक खोल लें. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. मोहतरमा, आप यकीन करें कि मैं जब भी याद करती हूँ डिक्टेटर का ज़माना, मुशर्रफ का ज़माना, तो बूट चाट मीडिया और हर तरफ मियाँ साहब के खिलाफ एक अजीब सी बातें फैलाई जाती थी, रूमर्स थी, और इस पूरे अरसे में एक आवाज़ थी जो कहती थी कि मियाँ साहब आएंगे, मियाँ साहब आएंगे, और वो आवाज आपकी थी. आप यकीन करें कि वो एतमाद अपनी पार्टी से, वो मोहब्बत अपने कायद से, इतने अरसे में मुसलसल एक जबर के अंदर आपकी उस आवाज ने जिंदा रखा नू लीग को. आप यकीन करें कि मैं, मेरे लिए बड़ा खुशकिस्मती का ये लम्हा है कि मैं आपसे बात कर रही हूँ, और मैं वो एतमाद अपने अंदर महसूस करती हूँ. मैंने सीखा है आपसे कि जब अपने कायद से मोहब्बत की जाती है, जब अपने कायद पे यकीन किया जाता है, तो इस तरीके से किया जाता है. तो आज के पार्टी वर्कर में इस ये कमी महसूस होती है कि वो अपने कायदीन पे वो एतमाद नहीं करते हैं. तो इसकी बुनियादी वजह क्या है? क्या लैक ऑफ कम्युनिकेशन है,
या जो नए वर्कर्स आए हैं या पार्टी में जो नया खून आया है, तो उसकी उसकी तरबियत में कमी है, पार्टी उसको वो कॉन्फिडेंस क्यों नहीं दे पा रही है? मैं यहाँ पहले तो कहना चाहती हूँ कि ये एतमाद, पार्टी के साथ प्यार और अपनी लीडरशिप के साथ प्यार, ये आप ये ना सोचे कि सिर्फ मैं ही करती हूँ, बहुत से लोग करते हैं, आप भी करती हैं, हम सब करते हैं। और ये प्यार जरूरी है, क्योंकि आपका पार्टी का लीडर आपको आपके मुल्क को ताकत देता है। और अल्लाह की तरफ से हम बड़े खुशकिस्मत लोग हैं। मुझे एक फेथ है अपनी पार्टी लीडर पर कि वो अपने मुल्क से कुछ नहीं लेगा, अपने मुल्क को सब कुछ देगा। आपको पता है, मैं थोड़ा सा अपना भी बताना चाहती हूँ। मेरे बुजुर्गों के पास हजारों मरब्बे थे, मेरे बाप ने और अंकल मुमताज ने दोनों ने मिलके, अंकल मुमताज ने लैंड रिफॉर्म्स किए क्योंकि वो चीफ मिनिस्टर यूनाइटेड पाकिस्तान, तो उन्होंने लैंड रिफॉर्म्स किए, और मैं छोटी सी बच्ची थी तो मैं अपने बाप के साथ बैठी हुई थी और मेरे वालिद लिख रहे थे। मैंने कहा आप क्या लिख रहे हैं, बार बार साइन किए जा, कहते हैं यहाँ हम जमीनें बांट रहे हैं अपने गरीब लोगों को, और वो जमीनें बांटते जा रहे थे। आज मैंने अपने बच्चों को होटल लाइन में डाला है क्योंकि जमीनों से हमारा गुजारा नहीं चलता, तो क्योंकि वो कम हो गई, वो डिस्ट्रीब्यूट होते होते कम हो गई, तो कोई फर्क नहीं पड़ा, हम दूसरा काम करके भी अपना गुजारा चला रहे। मगर ये मैंने इनको सिखाया कि आपके बुजुर्गों ने सही किया, आपके बुजुर्गों ने अपने मुल्क को बनाया, आपके बुजुर्गों ने कई लोगों को खाना दिया। सो मियां नवाज शरीफ एक ऐसा बंदा है तो उसको कई दफा पाकिस्तान के आमिरों ने उनके सब कुछ ले लिया, पाकिस्तान ने ले लिया उनसे, फिर उन्होंने बना लिया, फिर उन्होंने हिम्मत की, वो पाकिस्तान से कुछ लेंगे नहीं, पाकिस्तान को कुछ देंगे। ये लोग ऐसे हैं, क्योंकि मेरा बड़ा करीबी ताल्लुक था बीबी कुलसूम के साथ, हम दोनों दोस्त थी और वो मुझे सब कुछ बताया करती थी। इस तरह हम लोग उजड़ गए, फिर हमने बनाया, इस तरह हम उजड़े फिर हमने बनाया। वो लेने वाले, जिस तरह कोई एक बहुत अच्छे आदमी को जो मुल्क के लिए बहुत कुछ काम करे और उसके ऊपर उंगलियां उठा उठा के करप्ट करप्ट किया जाए, तो उसका दिल कितना दुखेगा। मुझे तो इतना अफसोस होता है कि ये लोग, मियां नवाज शरीफ हो मियां शहबाज शरीफ हो, ये तो इन्होंने रात दिन अपनी जिंदगियां दे दी हैं और इनको ऐसी बातें की जा रही हैं, ये बुरी बात है। हमें इज्जत देना चाहिए उन लोगों को जो हमारे मुल्क के लिए इतना कुछ करते हैं। और एक चीज मैं गवाही दे के कह सकती हूँ कि मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने कुछ नहीं लिया, ये एक तरीका है इन लोगों को खराब करने का। इन लोगों तो अपनी जाने देने को तैयार है, और जिस उम्र तक हम सारे पहुंच गए, वो तो मजाक तो अपनी जगह अलहदा है, हमारी सारी जिंदगियां गुजर गई हैं अपने मुल्क के लिए। मेरे बुजुर्गों ने अपनी जिंदगियां सारी गुजार दी इस पाकिस्तान के लिए, मैं अपनी गुजारने को तैयार हूँ। मैंने अपने बच्चों को यही सिखाया, मैंने कहा सिर्फ अपने लिए कमाना और अपने लिए रहना यह आप लोगों की जिंदगी नहीं है, आपको अपने लोगों को सर्व करना है, आपको सिर्फ अपने लिए नहीं जिंदा रहना, दूसरों के लिए भी जिंदा रहना है, इसको कहते हैं जिंदगी। और यही कुछ मियां नवाज शरीफ ने अपनी बेटी को सिखाया है, और यही कुछ मियां शहबाज शरीफ ने हमजा को सिखाया है, तो इसमें क्या बुराई है? ये तो बहुत एक सेक्रीफाइजिंग काम है, ये तो अपनी जिंदगी देने वाला काम है, और इस काम को अगर सही तरीके से किया जाए तो आप कितने लोगों की जिंदगियां बदल सकते हैं, कितने लोगों की जिंदगियों में एक बेहतर ला सकते हैं, आप सोचे तो सही। मैं चाहूंगी अपनी आंखों के सामने ऐसा पाकिस्तान जिसमें इतनी डेवलपमेंट हो, और वो डेवलपमेंट ये जो पाकिस्तान, नया पाकिस्तान बनाने वाले हैं, पाकिस्तान को उजाड़ के रखती है। अब मैं चाहती हूँ ना अपने इलाके में, बिहाड़ी में,
मेरी सड़कें टूटी हुई, मेरी चीजें उस तरह नहीं चल रही, तो मुझे बहुत दुख होता है, बहुत दुख होता है। हमारा काम किया कराए को जब खराब किया जाए तो इनकी बहुत दुख होता है। जो बिजली हमने पूरी कर दी, आज बिजली की लोड शेडिंग हो रही है, हमें बहुत दुख होता है। यकीन माने, हमारे दिलों से पूछे कि मेहनत से काम किस तरह किया जाता है और मेहनत उसी काम को उजाड़ा कैसे जाता है। हाँ जी जी, खान साहब आप सवाल कर लीजिए। जी मैडम, सलाम अलैकुम। मैडम आपको खिराज अकीदत और बहुत बहुत एहतराम, आपकी कुर्बानी का, ख़ानदान का, जैसे आपने बताया। सवाल हमारा जो है वो तालिब इल्माना भी है और थोड़ा सा विजनरी भी है कि हम लोगों में उम्मीद रखें या निज़ाम में उम्मीद रखें, आपकी ज़ाती सोच क्या है? देखिए आप सही कह रहे हैं, शुरू में आपको लोगों में उम्मीद रखनी थी, हमें कायदे आज़म पर उम्मीद रखनी थी, हमें लियाकत अली पर उम्मीद रखनी थी, हमें मुमताज़ दौलताना पर उम्मीद रखनी थी, और उसके बाद लोगों से निकलकर फिर इंस्टीट्यूशंस पर आना था, मगर हमें ग्रो ही नहीं करने दिया गया। हमें मियां नवाज शरीफ पर उम्मीद रखनी है, हमें इंस्टीट्यूशंस तक पहुंचना है, मगर ये बताऊं क्या करते हैं? जिस तरह पौधे को ग्रो करते हैं, ज़रा सा पौधा ग्रो करते हैं, उसको गमले से निकाल के देखते हैं कि पौधा ग्रो किया है कि नहीं किया है, फिर पौधे को निकाल देते हैं। अरे हमें ग्रो तो करने दें, इंस्टीट्यूशन ऑफ डेमोक्रेसी को ग्रो तो करने दें, फिर खुद ब खुद जब इंस्टीट्यूशन ऑफ डेमोक्रेसी ग्रो कर जाएगा तो फिर इंसानों पर नहीं, फिर इंस्टीट्यूशंस खुद ब खुद ग्रो कर जाएंगी, पार्टीज ग्रो कर जाएंगी, और पार्टीज फिर अपना ही सिस्टम निकालेंगी। अच्छा मैडम, ये विल टेक टाइम। ये जो जो लोग हैं जो ये उस प्लांट को, पौधे को निकाल कर बार बार उसको डिस्टर्ब करते हैं और उसको एबोर्ट कर देते हैं उसकी डेवलपमेंट को, ये कहाँ, ये हैं कौन शख्सी तौर पे? ये भी ख़ानदान हैं या ये मुलाजमों का एक ऐसा टोला है कि जिनका कोई सीक्रेट है जिसको फाश होने का चक्कर है? क्योंकि वर्दी के आपको बड़ा अच्छी तरह पता है कि वो कौन है, मुझसे क्यों इतनी खुल खुल के बातें कर रहे हैं, हमें भी पता है, आपको भी पता है। मैडम आपके हौसले से, आपके हौसले से और आपकी इस्तकामत से हमने वो चिराग जलाना है कि देखें अभी वालिद जिंदा है और उसकी बेटी के साथ क्या ट्रीटमेंट हो रही है। अगर कल खुदा ना खास्ता वालिद को कुछ हो जाए तो ये उसकी बच्ची का क्या अशर करेंगे? और जिस महीने से हम गुजर रहे हैं, इस महीने में यजीद ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चों को नहीं छोड़ा, तो इस समाज के अंदर उस जमाने के यजीद के मुकाबले में मैडम आपका हौसला और आप ही की सोच जो है ना वो हम में ट्रांसफर करनी है, इसलिए हम पूछ रहे हैं। बात से ये इनको समझना पड़ेगा, इनको समझाना पड़ेगा, इनको बताना पड़ेगा कि बताना पड़ेगा। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, यस हम सबको इनको बैठ के समझाना पड़ेगा, हम सबको समझाना पड़ेगा, हमको निकलना पड़ेगा, बस हमको समझाना पड़ेगा। जी असल नुक्ता, ना हुकूमत करती है आंटी, आपने थोड़ा सा पंजाबी में भी बात करनी है हमारे पंजाबी स्पीकिंग लोगों के लिए, हमने उनको बैठा के समझाना पड़ेगा। दैट्स इट, गाली समझते नहीं, आपकी जुबान जो है साइड की उसमें बात बताएं, उस एक्सेंट में पंजाबी लगेगा, मगर ये भी समझेंगे। हाँ जी, इनको समझाना पड़ेगा, मेरा ख्याल है अकलमंद होंगे तो ये समझ जाएंगे। अब डायरेक्ट सामने नहीं, पीछे से कंट्रोल करते हैं, मगर ये पीछे से कंट्रोल करने से भी ये मुल्क के लिए बेहतर नहीं करते। अगर ये मैडम इस मुल्क के लिए बेहतरी चाहते हैं, हम अगर एक मूवमेंट तैयार करेंगे, तो बाहर बैठे हो, दुआओं है
बात सुने, हम आ जाएंगे, तुसी ना बाहर बैठे हो कुटकुटैया तां साडी होनी। नहीं नहीं, हम आ जाएंगे, हम आ जाएंगे, एक फ्लाइट है, एक फ्लाइट है जी, सिर्फ एक फ्लाइट है, 12 घंटे में हम आ जाएंगे इंशाल्लाह। मैं भी कहना चाहूंगी एक बात, मैं बताऊं, मैंने अपने वर्कर्स को भी हमेशा कहा है, मैंने अपने वर्कर्स को भी हमेशा कहा है कि अगर कोई हमारे साथ ज्यादती हुई तो बेटा मैं आप लोगों को आगे नहीं आने दूंगा, हमारी माँ जो हाजिर है, हमारी माँ हाजिर है तकलीफ बर्दाश्त करने के लिए, अल्लाह ताला आपको ये तो कभी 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 तकलीफ पे नहीं आने, ये माँ हाजिर है हमेशा। मैडम हम भी हाजिर हैं मैडम आपके लिए, बिल्कुल। आंटी एक क्वेश्चन मेरा, जी बेटा, अभी सारी जो कारकुन है वो भी बहुत ज्यादा जोश व खरोश में है, और मैम मरियम का हमेशा से साथ देते आए हैं, और इस वक्त एक कई कारकुन हमारे जेल में भी हैं, लेकिन मैं बहुत आई सल्यूट टू मैम मरियम और उनकी पूरी टीम, सब लोग इस वक्त वुकला जो है, सब वकीलों को भी सल्यूट जो के इस वक्त उनके लिए लड़ रहे हैं, फाइट कर रहे हैं, अपने ओन पर कर रहे हैं, अपने खर्चे पर कर रहे हैं, तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है। बट हमें लीडरशिप की तरफ से अभी जैसा कि खावर साहब ने भी क्वेश्चन किया था कि जिस तरह से मैम मरियम नवाज पर ये कातलाना हमला हुआ है, तो अवाम भी चाहती है कि वो सड़कों पर निकल आए, मगर कोई सिग्नल्स लीडरशिप की तरफ से नहीं आते कि हमें या तो हमें सिक्योर करना चाहते हैं या फिर किसी फसाद को रोकना चाहते हैं, तो वो आप बेहतर बता सकती हैं कि क्या वजह है कि अवाम को सिक्योर करने के लिए लीडरशिप आगे नहीं आने दे रही, वर्कर्स को रोकना चाह रही है अभी। यू सी, हर चीज की एक प्रेपरेशन होती है। अब ये एपीसी में भी मियां नवाज शरीफ डायरेक्ट बात कर रहे हैं सब तरफ, और हर चीज को प्रिपेयर करके फिर आगे आया जाता है। सो बिकॉज पॉलिटिकल पार्टीज सबको इकट्ठा भी करना होता है, सो वंस एवरीथिंग इज प्रिपेयर्ड एंड रेडी टू गो, देन पीपल विल कम, बिकॉज वी आर ऑर्गेनाइजिंग आवर पीपल इन एवरी डिस्ट्रिक्ट एवरीवेयर। सो डोंट थिंक दैट वी आर डूइंग नथिंग, we are preparing our people and people will be ready, we are preparing our people and our people will be ready the day we get a nod from our leader. Right, actually aunty 11 ko main khud bhi wahan par thi, main khud bhi 11 ko I have been there, and when we get the nod I will lead from Vihari. ग्रेट बेगम साहबा, हमारा टाइम बहुत आपके साथ हो गया, और एक लास्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ पे, इमरान रियाज साहब हैं, ये डीजे हैं 103 FM के। जी रियाज, इमरान साहब क्या क्वेश्चन है बेगम साहबा का, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन। जी सर, अस्सलाम वालेकुम बेगम साहबा, माजरत पहले कि मैं देर से हाजिर हुआ हूँ, मुझे फारूक ने पता नहीं कब का मैसेज किया हुआ था, and I have not seen that message, and I was busy in something. I'm sorry, you will have to repeat it again, it wasn't clear. मुझे message काफी देर से फारूक साहब ने किया था, जिसको मैं देर से देखा, जिसकी वजह से मैं माजरत खाऊं आपसे भी और तमाम दोस्तों से भी देर से आने पे। I missed the conversation, enlightening conversation. What's your question, sir? What's the question? जी, I haven't got the question. मेरा सवाल तो फारूक साहब वाला ही होगा जी, बिल्कुल भी, मैं भी ये बात ही करूंगा कि हमें शख्सियात से तवक्को रखनी चाहिए कि निजाम से, क्योंकि निजाम एक ऐसी चीज है जिसके शख्सियात जो है प्रेफरेंस करते हैं उस निजाम के लिए, और यू सी एक निजाम बनाने के लिए कोई वक्त चाहिए ना जी, आप तो यहाँ पर निजाम बनाने का हमें वक्त ही नहीं देते, उससे पहले ही शुरू हो जाते हैं, उससे पहले ही शुरू हो जाते हैं। वो तो जैसे उनकी 11 साल की, जी हाँ जी, निजाम बनाने की हमें कोशिश हम कर रहे होते हैं, तो ये निजाम से पहले ही गमले में से पौधा निकाल लेते हैं और निकाल के उसको सुखा देते हैं। सो अंटिल वी आर नॉट रेडी टू मेक अ सिस्टम, जी
मैडम आई कि मैं कंट्राडिक्ट करूंगा यहाँ पे थोड़ा सा माजरत के साथ। देखिए पौधे में हम लोग ही होते हैं ना, आप मैं फारूक खावर साहब आमना साहिबा, पौधे में कोई बाहर से तो नहीं लोग आके लगते, पौधे में उसी वही स्पीशीज लगती हैं जो इस धरती में पैदा होती हैं। जी जी। अब ये धरती मीर सादक और मीर जाफर की तो नहीं है। हाँ जी। ये धरती हमारी है तो सानू ताड़ी धरती ना लड़ना पड़ेगा, बाहर आके लड़ना पड़ेगा। नहीं नहीं असी तो हूँ मैं तो की दसा, मैनु 37 ईयर्स हो गए लड़ लड़ के, हाली तक भी जान जितनी है उतनी लड़नी है, मेरी लड़ाई खत्म ना होगी, मेरी आखिरी साह तक चलती रहेगी लड़ाई इंशाल्लाह ताला। मगर तुसी ऐ तो सोचो, तुसी ऐ तो सोचो असा लड़दे किस दे नाल आ, जेड़ा मेरे खिलाफ पर्चा कीता उन्हें आखिर जज भेजा मेरे घर, क्या साढ़े तो गलती होगी बीबी, खुदा हाथ जोड़ने असी, साढ़े तो गलती होगी 15 साल पुराना पर्चा करके, ते ऐ लो तुसी ऐ साइन कर दो। मैं जी 1.5 साल साइन नहीं किया, साइन कर दियो साढ़े तो गलती होगी। ये तो गलतियां तो फिर बाद माफिया मंगते फिर दे, तानू की पता कि असि कितने अड़िए लोग हाँ, असि तो अपनी बंदूकों के सामने खड़े हो जाने। बिल्कुल मैं तानू दसदा तो कोई गलत फहमी नहीं होनी चाहिए कि असि किसी लिहाज न कमी करने। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਬਹੁਤ ਹੋਈ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਕੱਢੋ ਅੱਜ ਇਮਰਾਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ। ਅਸੀਂ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਕੀ ਕੱਢਣਾ, ਉਹ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਪੂਰੇ ਆਵਾਮ ਨੇ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀ ਇਸ ਦੀ। ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਵੇਖਾ ਤਾਂ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਵੇਖਾ ਤਾਂ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਆਵਾਮ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢੀ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ। ਉਹ ਪੁਰਾਣੀ ਉਹ ਉਸਦੀ ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲਾਂ ਨਵੀਂ ਗੱਲਾਂ ਲਗਾ ਦਿੰਦੇ, ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਨਿਕਲੀ ਨਿਕਲੀ। ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਨਿਆਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੋਇਆ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਨਹੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਇਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮੇਰਾ ਮਨ ਤੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹੋਇਆ ਗਾ ਜਿਹੜਾ 70 ਸਾਲ ਦੀ ਤਾਰੀਖ 'ਚ ਇੰਨਾ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਬਾਰ ਬਾਰ। ਜੋ ਗੱਲ ਬੰਦਾ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਤੇ ਕਰੇ ਨਾ, ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਕਿਉਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਕੋ ਲੀਡਰ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹੀ ਹਾਂ 37 ਸਾਲ ਤੋਂ, ਇੱਕੋ ਲੀਡਰ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਇੱਕੋ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਬੰਦਾ ਬਦਲਦਾ ਰਹੇ ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਲਾਤ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲੀਡਰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ, ਇੱਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਜਿਸਨੇ ਮੁਲਕ ਬਣਾਇਆ, ਔਰ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਜਿਸਨੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਤਰੱਕੀ ਦਿੱਤੀ, ਅੱਲਾ ਉਸਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਆਪਕਾ, ਆਪਕੇ ਹਮਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇ ਆਨੇ ਕਾ, ਔਰ ਆਖਰ ਮੇਂ ਯੇ ਮੈਂ ਬਾਤ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਆਪਕੀ ਵਾਲਦਾ ਕੀ ਉਨਕੀ ਤਬੀਅਤ ਕੈਸੀ ਹੈ ਅਭੀ? ਮਾਈ ਮਦਰ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਵੈਲ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਵੈਲ, ਐਂਡ ਇਫ ਯੂ ਕੈਨ ਪ੍ਰੇ ਫਾਰ ਹਰ ਆਈ ਵਿਲ ਬੀ ਵੈਰੀ ਗ੍ਰੇਟਫੁਲ। ਤਮਾਮ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਸੇ ਯੇ ਦਰਖਾਸਤ ਹੈ ਕਿ ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬਾ ਕੀ ਵਾਲਦਾ ਸਾਹਿਬਾ ਹੈ, ਔਰ ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬ ਇਤਨੀ ਉਨਕਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੋ ਫਾਲੋ ਇਨਕੋ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਤੋ ਦੈਟਸ ਮਾਈ ਡਿਊਟੀ, ਦੈਟਸ ਮਾਈ ਡਿਊਟੀ, ਡਿਊਟੀ ਦੈਟਸ ਬ੍ਰਾਟ ਮੀ ਅਪ, ਸ਼ੀ ਲੁਕਡ ਆਫਟਰ ਮੀ, ਇਟਸ ਮਾਈ ਡਿਊਟੀ। ਔਰ ਅੱਜ ਕੱਲ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ ਵਾਲਦਨ ਕੇ ਸਾਥ, ਤੋ ਯੇ ਆਪਣੀ ਐਗਜ਼ੈਂਪਲ ਖੁਦ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਏਜ ਮੇਂ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬਾ ਉਨਕੀ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਜੋ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਨਕੋ ਸਿਹਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਉਨਕੋ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇ, ਔਰ ਉਨਕਾ ਜੋ ਈਜ਼ੀ ਜੋ ਵੀ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬਿਹਤਰ ਸਮਝੇ ਉਨਕੇ ਲਈ ਈਜ਼ੀ ਹੋ, ਤੋ ਬਰਕਤ ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬਾ ਇਨ੍ਹੀਂ ਦੁਆਓਂ ਕੇ ਸਾਥ ਆਪਕਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਆਪਨੇ ਹਮੇਂ ਟਾਈਮ ਦਿਆ। ਪਿਛਲੀ ਦਫਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪਸੇ ਮਦਦ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਕੁਛ ਹਾਸਪਿਟਲ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਮੇਂ ਜਾਣਾ ਪੜਾ, ਹਮਾਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਾ, ਔਰ ਹਮ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਕੋ ਦਾਵਤ ਵੀ ਦੇਤੇ ਰਹੇਂਗੇ ਔਰ ਜ਼ਹਿਮਤ ਵੀ ਦੇਤੇ ਰਹੇਂਗੇ ਫਿਊਚਰ ਮੇਂ, ਤੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਸੇ ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਗੀ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੇਗਾ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਤੋ ਯੇ ਥੀ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਬੇਗਮ ਤਾਮੀਨਾ ਤੁਲਤਾਨਾ ਸਾਹਿਬਾ, ਆਪ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯੇ ਹਮਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇ ਆਇੰਦਾ ਵੀ ਹਿੱਸਾ ਬਣੇਗੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ, ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਬਹੁਤ ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਜੀ। ਤੋ
अभी हम जो है थोड़ा सा लेके आते हैं अपने दोस्तों को और खान फरूक साहब से बात करते हैं, अरशद परवेज से, नई ख्वाजा से, राजा साहब से, कि ये सिचुएशन क्या है आज का, मुल्क में क्या चल रही है। कावर साहब जी, अरशद अगर जी मैं इजाजत से जी जी नहीं चौधरी साहब आप पहले करें, चलें आप बात कीजिए। अच्छा तो बात मैं इस तरीके से करता हूँ कि एक शादी के फंक्शन में था तो वहाँ पे कोई डांस वगैरह का प्रोग्राम था, एक शख्स करीब ही खड़ा हुआ था तो उससे पूछा कि ओए तू कौन है, उन्हें क्या सी कंजर होने कंजर होने तो ये तो इमरान खान है ना, इमरान खान है ना, इसको किस बात की शर्म दिलाई जा रही है, ये जो है ये वही है, ये एंटरटेनर है, इसने 22 साल की जो जद्दोजहद के नाम पे ये जो काम किया है ना ये वही करने के लिए आया था, इसने बेड़ा गर्क करना था, इसका मुतमईन होना देखें। अगर हम आज के दौर में भी ये सोच रहे हो ना कि शायद इनको कोई हया आए कि ये 70-73 साल की स्ट्रगल के अंदर इसको कोई इस बात की शर्म हो कि मैंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया या मुझे कोई गालियां दे रहा है, नहीं, ये चोर हैं, खानदानी चोर हैं, अपने आप को कहलवाते हैं कि हम ऑनेस्ट हैं, और इन्होंने ये जो ऑनेस्टी के नाम पे ये जो मीडिया है ना पूरी टीम खरीद रखी है कि आपने जो मर्जी कहना है लेकिन कहना कि ये ऑनेस्ट है। कौन ईमानदार कसाई के पास अपने बीमार बच्चे को लेके जाता है, वो डॉक्टर के पास ले जाया जाता है, ये कहां से ऑनेस्ट आ गया कि जो जिसका बाप एक नौकर था, ये लोग खुद जो उनसे थे ना, ये क्रिकेट खेल रहा था और इसके क्या हालात थे, कौन सी इसके पास गाड़ी थी, आज अरबपति है, इसके महलात देखें, इसका जनाब बनीगाला का, मतलब समझ में नहीं आता कि आज तक हम सोशल मीडिया जो हम कहते हैं कि आजाद है उसको कहते हैं कि जी ये जो उनसे ना इसको शर्म आनी चाहिए, ये असल में वो है कि जिसे पूछे ना कि तू कौन है तो कहता है असी कंजर होने हैं, तो ये एंटरटेनर है ना, अगर जो नहीं है तो आप इसके डॉक्यूमेंट्स पढ़ें, इसके इसका प्रोफाइल पढ़ें, ये इनका इनका कोई माजी है, कोई इन्होंने खिदमतें की हैं, इन्होंने तो हमेशा जो उनसे ना लूट मार की है, शर्म से डूब मरने का मुकाम है उन लोगों के लिए जो इसको आज भी सपोर्ट करते हैं जी। खबर माजरत के साथ अर्शद साहब, क्वेश्चन मेरा ये है कि एक बंदा जो है वो मोरा है या कठपुतली है या उसको लाया गया है या उसकी ख्वाहिशात पूरी हो गई है या उसका सौदाबाजी हुई है, आप उसको ब्लेम कैसे कर सकते हैं कि वो कंजर है या क्या है, वो तो हमें एक पहले से बात हमें याद रखनी चाहिए। खावर साहब बड़ी माजरत के साथ, इलाके का SHO जब कत्ल होता है ना तो सबसे ज्यादा किसी का जवान बच्चा कत्ल होता है ना, इलाके का SHO सबसे ज्यादा खुश होता है, एक तरफ वो कहता है कि ये मेरा भाई था मैं इसका बदला लूंगा और दूसरी तरफ कहता है कि मेरे पर एतमाद करो मुझे नोट पकड़ाओ मैं इनको इतना रोलूंगा कि लग पता जाएगा, और हमें पता लग जाता है कि किसके नोटों में ज्यादा गर्मी थी। ये हम छोड़ ही दें ये बहसें, हमें एक फाइट करनी होगी, हमें चंगेज खान को जालिम जाबिर और हमको जालिम जाबिर नहीं कहना होगा, हमें उसको बेहतरीन किस्म का जर्नैल मानना होगा, उसकी स्ट्रेटजी को मानना होगा, तब हम उससे उसका मुकाबला कर सकते हैं। हम कौन सी बातों में पड़े हुए हैं कि ये 73 साल की तारीख का बदकमाश आदमी है या बड़ा जो उनसे ना जलील हुआ है, कहां से जलील हुआ है, वो मुतमईन है, वो अपनी परफॉर्मेंस में मुतमईन है, उसको लाने वाले मुतमईन है, उसको उसको जो लेके आए उसके पीछे जो लोग हैं जो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट है वो मुतमईन है, हम किस तरह की बात कर रहे हैं। हमें पार्टी को ऑर्गेनाइज करना चाहिए, हमें इसके बाहर निकलना चाहिए, हमें स्ट्रेटजी बनानी चाहिए जी। खबर साहब सबसे पहले तो मैं अमीर हासिल बजिंजो साहब की रलत अफसोस करना चाहती हूँ, और हमारी बदकिस्मती जबकि पाकिस्तान को कई मीर हासिल बजिंजो चाहिए थे इस पॉलिटिकल सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, इसके इस निज़ाम को साफ करने के लिए, लेकिन हमारी बदकिस्मती के हमारे बहुत अच्छे लीडर जो कि हमेशा जमहूरियत की जिन्होंने बात की, जिन्होंने जमहूरियत का साथ दिया, उनका एक बहुत ही वाज़ह स्टैंड था जिस पे वो खड़े रहे हैं तमाम उम्र, और उनका इस मौके पे अल्लाह पाक ने उनको ले लिया खैर उनकी रजा, लेकिन हमारे मुल्क में एक बहुत बड़ा कह लें कि खला पैदा हो गया है उनकी रैलत से, और बहुत ज़्यादा दुख महसूस हो रहा है, हमें एक बहुत बड़ी कमी महसूस होगी अब अपने पॉलिटिकल सिस्टम में। तो मैं उनकी जो है मगफरत के लिए दुआ करती हूँ,
और दूसरे में हमारे परवेज रशीद साहब ने कल एक बयान दिया जो कि इंतहाई गलत बात उन्होंने की है कि सेनेट के इजलास सेनेट का जब इलेक्शन हुआ था तो हमारे 14 लोगों ने उनको तकलीफ दी या धोखा दिया। हालांकि बयान अगर हासिल बजिंजो साहब का हम सुने जो उन्होंने सेनेट से निकलते हुए उनका जो एक मीडिया पर्सन के सवाल के जवाब में उन्होंने कहा था कि ये जो कुछ हुआ इसके पीछे फैज हमीद का हाथ है, बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में उन्होंने बात की थी। उन्होंने कहा कि देखिए मीटिंग में और लंच में हमारे पास इतने अराकीन थे जो हमारे साथ थे, और जिस वक्त इलेक्शन का रिजल्ट अनाउंस हुआ तो उसमें रद्दोबदल की गई। इस मौके पे इस किस्म की बातें करना जो होती हैं वो पार्टी को नुकसान पहुंचाती नहीं, लेकिन नहीं हो सकता है उन्होंने किसी और कॉन्फ्रेंस में बात की होगी इसके मुतलक वज़ाहत जो है वो लेकिन मैं... तासुर तो यही आ रहा है ना खबर साहब, देखे तासुर क्या उभर रहा है, एक आम वर्कर एक नहीं, लेकिन अगर देखा जाए ना दूसरी नजर से कि वो 14 ने वाकई सही तौर पे धोखा दिया था तो नहीं खबर साहब ऐसा नहीं हुआ, नहीं, ये ऐसा बड़ी गहरी बात कर रहे हैं, इसीलिए मैं बात कर रही हूँ ना। सिर्फ एक अंसारी साहब थे जो गुजरांवाला से थे, उन्होंने हमारे खिलाफ वोट दिया था, बाकी जो है वो तो एक वही बात है फैज साहब की ने डिजाइन किया था उसको। और वो सैफ रहमान साहब बैरिस्टर सैफ रहमान जो उस वक्त कंडक्ट कर रहे थे सारे इलेक्शन को सेनेट के, उन्होंने प्रेसाइडिंग ऑफिसर की हैसियत से जब रिजल्ट उनको पहुंचा है तो वो माइक उनका खुला हुआ था और सबने सुना, पूरे पाकिस्तान ने सुना लाइव के इनके वोट ज्यादा हैं, अपोजिशन के वोट ज्यादा थे जिसमें रद्दो बदल किया गया और फेक रिजल्ट हमें सुनाया गया जो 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 हम सुनते आते हैं, डिजाइन किया हुआ जो इलेक्शन का रिजल्ट हमारे सामने आता है जिस तरीके से जो कुछ भी होता है बैकग्राउंड में वो हमें सबको मालूम है और यही सेनेट में हुआ था। इस चीज को लेके और पार्टी के अंदर इंतशार पैदा करने की ज्यादा तकलीफ जी खान साहब आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? जी खान साहब आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? सर किसी का माइक ओपन है तो आवाज बाउंड हो बाउंस हो, किसी का माइक सारे म्यूट कर रहे हैं तो मैं सर इसके ऊपर इतना अर्ज करूंगा कि जो मैसेज मैडम दौलताना साहिबा की गुफ्तगू से अखज़ कर सकें और जो ऑर्गेनाइज तरीके से हमारे लिए हालात बनाए जा रहे हैं उनके दरमियान उम्मीद की किरण अगर तो शख्सियात में है तो उन शख्सियात को एक्टिव करने में, उनको प्रोटेक्ट करने में हमें अपना वो रोल अदा करना पड़ेगा जिसके लिए हमने ये सारा कुछ सोच रखा है। अगर तो हमने वो रोल अपना नहीं प्ले करना और उन शख्सियात ने भी हमारे लिए लीडिंग के लिए अपने आप की कुर्बानी नहीं देनी, देखें ये जो इमरान साहब भी इस बात की गवाही देंगे प्रोफेसर साहब कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की पुरानी कदीम रिवायात पता क्या है कि लीडर की बलि दी जाती थी, ठीक है इसी तरह हाँ तो ये सोसाइटी में क्या होता था कि एक देवी, तो अब पाकिस्तान का नज़रिया वो देवी है जिसके लिए कुर्बानी देना ज़रूरी है, अब ये कुर्बानी जान की देंगे या माल की देंगे ये सौदा इस वक्त पूरे पाकिस्तान के सर पे खड़ा है। वो कहते हैं कि जी माल की कुर्बानी दे दें, हम ये समझते हैं कि अगर हम माल की कुर्बानी देते हैं तो आगे से हमें मिलता क्या है, हमें तो इख्तियार नहीं मिलता बल्कि हम और ख़तरे में आ जाएंगे क्योंकि माल की कुर्बानी लेने वालों का मुँह नहीं भरता, फरमाया बुजुर्गों ने कि ये जब तक मट्टी नहीं चख लेते तब तक इनके मुंह नहीं बंद होते, इनके मुंह नहीं बंद होते ये फिर माइक म्यूट करने पड़ेंगे। थैंक यू। तो अलगर्ज ये है और मैं आपको मौका देता हूं, मैं म्यूट करूंगा फिर आप आइएगा,
तो अलगर्ज के मेरा ये कहना और मेरा ये समझना है कि इनफरादी सोच है, मगर हम उस आइडिया से देखते हैं हालात को, एनालिस्ट माइंड सेट से, कि विद इन फ्यू डेज़ ये जो इनकी बेइज्जती अरबिस्तान में हुई थी उसका बदला आवाम से लिया जाएगा। ये आप नोट कीजिएगा कि जो बेइज्जती इनकी मिडल ईस्ट में हुई है उसके गुस्से में ये आवाम के ऊपर कोई ऐसी मुसीबत तोड़ेंगे जिससे इनका बदला पूरा होगा। क्यों? कि इनको आइडिया हो गया कि आवाम शऊरी तौर पर समझ गई है कि इनके सारे इरादे और इनकी सारी कोशिश के बावजूद एक छोटी सी ग्लिम्प्स जब आवाम के गुस्से की इनको नज़र आई तो रियासत ने, सरकारी मुलाजिमीन ने दो कदम पीछे चले गए। तो अब उनको ख़तरा है कि ये जो दो कदम पीछे हटे थे और आलमी लेवल पर भी जो हमारी इंसल्ट हो रही है उसका बदला इस आवाम से लिया जाए। अमूमन ऐसा ही होता है, हमारे रिवाज है कि जब एक बच्चे की रिपोर्ट कार्ड गलत आती है तो पूरे घर को डांट पड़ती है। तो यहाँ पर इनको इसी किस्म का कोई गुस्सा मुझे नज़र आ रहा है कुछ आने दिनों में। सोशल मीडिया पर गंदी कैंपेन, मीडिया में इतने, अच्छा देखें, याद रखें, इनको पता लग गया इमरान साहब के अवाम को इनके झूठ से तकलीफ़ होती है, लिहाजा ये बड़े से बड़ा झूठ बोलते हैं। इन्होंने ये चीज़ कन्फिगर कर ली है कि हम जितनी बेशर्मी दिखाएंगे इनको तजियत होगी अवाम को, लिहाजा इन्होंने इतने बड़े झूठ बोलने हैं कि झूठ बोलने के लिए बंदे नहीं मिलने इनको, मगर वो खुद आकर बोलेंगे। आप देखिएगा अपनी अपनी बदनामी को कैसे एग्जेजरेट करेंगे, क्योंकि इनको आइडिया हो गया कि हम लोगों को अजियत होती है इस झूठ के ऊपर। तो तीसरी चीज़ ये है कि अभी जो डॉलर की जो प्ले है और पीछे गोल्ड मार्केट की जो प्ले है उसके असरात नज़र आना शुरू हो जाएंगे। और मैं यहीं से अपनी गुफ्तगू का हिस्सा मैं प्रोफेसर साहब को दूंगा, वो बहुत गौर से सुन रहे हैं। हजरत आप इस पर कुछ कलाम फरमा लें। जी सर। यार ये कोई गड़बड़ हो रही है, माइक लगा लें। अच्छा दोबारा लगा दें, दफा निकाल के। अब ये बेहतर है? नहीं, अब बेहतर है, बहुत बेहतर है। अच्छा देखिए, वो जो आपने बात की है कि ये ऐसा मतलब ऐसे बेगैरत हैं कि बड़े से बड़ा झूठ बोलते हैं, इनको शर्म नहीं आती। लोग तो इनके जितने हैं ना, हम लोग सारे पाकिस्तानी अवाम जो पाकिस्तान में रहते हैं और पाकिस्तान से बाहर है, वो लोग भी, वो सारे इनकी रियाएं हैं। और रियाएं से तो बादशाह सलामत जो मर्जी चाहे सलूक करे, और जो ये कर रहे हैं शुरू से कर रहे हैं, 73 साल हो गए हैं जो हम इनको बर्दाश्त कर रहे हैं। हमें देखिए मुखालफत नहीं है इनकी हमें, बट इनकी पॉलिसीज की मुखालफत है हमारी। हमने इनकी पॉलिसीज को जो ये अपने तई बहुत ठीक कर रहे हैं गलत हैं, और उसी गलती में इमरान खान जैसे गधे को ये लाके इन्होंने बिठा दिया है, गधों का चीफ बना दिया है, वजीर आजम बना दिया हमारा आपका सबका। तो ये एक जुल्म है जो हमारे साथ हो रहा है, और इसके लिए, इसके उपाय के लिए ये जरूरी है कि एक प्लेटफॉर्म पे सारे इकट्ठे हो जाए और इनके खिलाफ निकलें। जैसे मुझे याद है, मेरी कमर पे आज भी निशान होंगे कुछ जो MRD में मुझे मार पड़ी थी, ठीक है ना, जो सड़क पे रोजाना मतलब मार पड़ी थी। मुझे डॉक्टर ने कहा कि नहीं आपने जाना, मैं फिर अगले दिन पहुंच गया रीगल चौक। तो इस तरह की मारे तो मतलब खाने के लिए हमें तैयार होना चाहिए। अभी खातून एक बात कर रही थी, उसमें परवेज रशीद का जिक्र किया उन्होंने, तो जी वो डॉन लीक वाली याद नहीं है आपको कि डॉन लीक की क्या स्टोरियां बाहर आई थी, किस किस्म की बातें बाहर आई थी, असल में था क्या वो, असल में काला किनके मुंह पे मली जा रही थी जो इनसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी। और बाहर आके ऐसे ऐसे इन्होंने ढोंग रचाए कि मासूम आदमी जो आम आदमी है वो परवेज को तोबा नऊज बिल्ला परवेज मुशर्रफ जैसा समझना शुरू हो गया। जी फारूक साहब,
جی سر بالکل درست فرمایا آپ نے, اور یہی حالات اور تناظر جو ہیں ہمیں چینج ہوتے ہوئے بھی نظر نہیں آتے. میں اس میں ایک چیز کا اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی ری آرگنائزیشن اور اپنی محرم کے بعد پورے پاکستان کی طرف جو ہے, محرم کے مطلب کہ یہ جو عاشورہ کے 10 دن ہیں, اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی آرگنائزیشن میں, اپنی مائنڈ سیٹ میں اور کراس پاکستان آرگنائزیشن, کیونکہ یہ سر آخر میں بھاگ جائیں گے, یہ لوگ دم دبا کر بھاگ جائیں گے, پیچھے رہ وہ جائے گا جو بھاگ نہیں سکے گا, اس کو پھر کیا رہے گا, ایک طرف چائنا رہ جائے گا, چائنا رہ جائے گا اور ایک طرف سعودی عرب, ایک طرف سعودی عرب رہ جائے گا. تو ان دو, تو ان دو مائک میوٹ کر دیں عمران صاحب, ایک سیکنڈ, سوری, کوئی بات نہیں. تو جب یہ عوام کی طرف, ایک طرف سعودی عرب رہ جائے گا اور ایک طرف چائنا رہ جائے گا, تو عوام کے لیے تو یہ دونوں نظام جو ہیں وہ کسی لحاظ سے بھی قابل قبول نہیں ہیں. نہ ہمارے پاس کوئی مزید اپنے ملک میں جنگیں لڑنے کے لیے جگہ ہے, یا لوگ رہ گئے ہیں, اب تو ہر آدمی ہی ہم نے کافر قرار دے کے مار دیا جا چکا ہے. اب چائنا کی طرف اگر ہم جاتے ہیں تو چائنا والوں نے ایران کے ساتھ جو پیکٹ کیا ہے, جس کے اندر یہ بھی شک کیا جا رہا ہے کہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ نے ایران سے پیسے لے کر کے ایرانیوں کو چائنا کے ساتھ جوڑنے کے لیے کچھ ترکیب کی ہے, کیونکہ اپنے ہاں اپنے گھر میں کام سلو کرنا, اپنے گھر کے اندر ایسے حالات پیدا کرنا, اپنے گھر کے اندر چائنیز اسٹاک ایکسچینج پہ, چائنیز ایمبیسی پہ, چائنیز کے دیگر انسٹالیشنز پر حملے نہ روک سکنا, تو یہ کس چیز کی اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ آپ نے کسی جگہ پر ایسا تو نہیں کہ آپ نے ایرانیوں کے ساتھ کچھ کر لیا ہو معاہدہ کہ ہم تمہیں چائنا کے ساتھ انویسٹمنٹ کروا دیتے ہیں, تم لوگ جو ہے نا بن جاؤ, کیونکہ ہم سے نہیں ہوگا, ہمارے اوپر پریشر عالمی طور پر بھی آ رہا ہے. تو یہ باتیں ادھر رکھیں گے تو ہمارا تو فیوچر نہیں ہے. پڑھائی والے کو ابھی تک جاب نہیں ملتی, کل ہی نوجوانوں نے ایک ترانہ بنایا ہے, اگر آپ وہ سنیں تو اس کے اندر ملک کے نوجوانوں کے حالات ہیں, کیونکہ جو بزرگ تھے نا ان کے پاس ایک سائنس تھی گزارے کی, وہ کر لیتے تھے, ٹھیک ہے. اب یہ جو نوجوان ہے نا, اس کے پاس یہ سائنس نہیں ہے, الٹا انٹرنیٹ جیسی چیز نے ان کے دماغوں کی اٹینشن سپین جو ہے نا 2 منٹ سے اوپر نہیں ہے, کوئی نہیں دیکھتا 15 منٹ کا ویڈیو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نوجوانوں کو کمزور کرنا, ان کا فیوچر چھیننا, ان کو اور ایسے ہیروز کے پیچھے لگانا جنہوں نے ڈیلیور نہیں کیا, جنہوں نے صرف جن کا کام انٹرٹینمنٹ تھا, یہ سوچی سمجھی پلاننگ ہے, اس کو چینج کرنے کے لیے آج ہی فیصلے کرنے پڑیں گے. صاحب کو واپس دیتا ہوں میں کہ جی سر آپ بات آگے یا آپ نے خان صاحب ایک کوشچن آپ کے لیے, آپ کے لیے ہماری یا اپنے مائک, آپ نے مائک بند, ابھی میری آواز صحیح آ رہی ہے؟ آ رہی ہے. اچھا, یہ ہمارے دیکھنے والے سویرا بٹ کے نام سے یہ فرماتے ہیں, آپ کے لیے کوشچن ہے, یہ خود باہر بیٹھے ہیں اور پاکستان میں لوگوں کو یوں اکساتے ہیں, ابھی جی ایچ کیو پر چڑھ دوڑو, ان کا نوٹس لیں, بہت سارے اوورسیز نون لیگ کے بندے نون لیگ کو بدنام کر رہے ہیں, دن رات بغاوت برپا کرنے, گالی دینے, مفروضے بنانے, بدنام کر رہے ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ سوئے وے کو ہمیشہ باہر سے جگایا جاتا ہے, الارم باہر سے بجتا ہے, ہاں یاد رکھنا, سویا ہوا جو آدمی ہوتا ہے نا اس کو جگایا ہمیشہ باہر سے جاتا ہے. تاریخ میں دیکھ لیں, اسلامیات میں دیکھ لیں, موجودہ زمانے میں دیکھ لیں, قائد اعظم کہاں سے آیا تھا, گاندھی کہاں سے آیا تھا, مدینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں سے آئے تھے, ایران میں خمینی کہاں سے آیا تھا. تو اب یہ امریکہ کے اندر بھی سوئے ہوئے تھے لوگ, برٹش یہاں آیا اور اس کے مقابلے میں جنگ ہوئی. سوئے ہوئے کو آواز باہر سے ہی دی جاتی ہے, اندر اگر ان میں تپڑ ہوتا تو وہ اس طرح کے سوال نہیں کرتے, وہ کہتے دیکھو یہ باہر جا کر بھی ملک کا سوچ رہے ہیں, ہم اندر بیٹھ کے اس کو ڈبونے میں مدد دے رہے ہیں, تو کیوں نہ ہم ان سے پوچھیں کہ بھائی جو اوپر بیٹھا ہے کہ اس وقت نکال کے بھائی ہماری جھولی میں ڈالو نا, تم لوگوں کے پاس اگر ہے تو ہمیں بھی دو. تو یہ جگانے کا کام ہمیشہ باہر سے ہوتا ہے, یہ قدرتی امر ہے, اس کے اوپر یہ کوئی سوچنا نہیں چاہیے کہ ہمیں مصیبت میں پھنسا دیں گے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ کے اندر اس وقت ملک کے اندر ایسے لوگ ہیں جن کے اندر اتنا ہمت اور حوصلہ ہے, آخر گزارا کر تو رہی ہے نا قوم, آخر لڑ تو رہی ہے حالات سے, یہ حالات مصنوعی نہ ہوتے تو کوئی آپ کو اس طرح نہ جگاتا, یہ حالات حضرت مصنوعی ہیں. آپ کو احساس دلانا ہے کہ آپ کے اوپر انفلیشن, یہ ارتداد, یہ بدتمیزی, یہ مصنوعی نظام لگا ہوا ہے, اس کے خلاف جاگنا ہے. اگر یہ قدرتی امر ہوتا کرونا,
तो कोई शिकायत करता। कुदरती अमर के खिलाफ इस तरह नहीं किया जाता, मस्नूई अमर के खिलाफ जंग की जाती है और जगाने का अमल हमेशा बाहर से होता है, बाहर से होता है। और ये सवेरा जो सवेरा बट साहब जो है, ये मेरे ख्याल में तो इनकी जो बदबू आ रही है या इनसे खुशबू जो आ रही है, ये एस्टेब्लिशमेंट के बंदे लगते हैं, उनकी ज़हनियत में ये बात कर रहे हैं। कोई बात नहीं, नहीं अच्छा किया उन्होंने सवाल किया, क्योंकि हमें ये मौका मिला ये बात समझाने का, क्योंकि बहुत लोग सोचते हैं खान साहब ये वर्ल्ड कप बाहर से जीत के लेके आए थे, उससे कर रहे हैं। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है, हमारी सोसाइटी में वायरस है ये कोई। और इंसान को जगाने का अमल हमेशा, सर बच्चे को माँ बाप ही जगाते हैं ऑफ जॉब पे उठ के जाने के लिए, पढ़ाई के लिए, ये शफकत का एक अमर होता है जो बाद से जगाया जाता है। ये अंदर से जागने वाला होता तो कौम ये चांद पे ना पहुंच जाती। अच्छा मैं इसमें थोड़ी सी चीज ऐड करना चाहता हूँ, खान साहब ने बड़ी डिटेल से बताया, ये वर्ल्ड कप भी बाहर से जीत के आया गया था, ये एक मजाक की बात है, लेकिन ये बाजवा डॉक्ट्राइन बाहर से आई थी, 21 तोपों की सलामी पाकिस्तान में नहीं मिली थी, ये कहीं और मिली थी। और उसके बाद ये जो कश्मीर की फरोख्त हुई थी, इसका एग्रीमेंट जो साइन है, ये पाकिस्तान में नहीं हुआ था, ये भी बाहर ही हुआ था, पाकिस्तान में नहीं हुआ था, ये भी बाहर ही हुआ था। जी उससे बात करना चाहूंगी कि वजीरा खारजा के साथ जो सलूक हुआ है चाइना में, जो सलूक हुआ है, पहले भी जब वो गए थे तो वहां पे उनको खुदाफिस कहने के लिए जो होटल के किचन के मुलाजमीन थे और वेटर्स थे, उन्होंने हमारे वजीर खारजा को अलविदाई अल्फाज के या अलविदा कहा। और इस मर्तबा जब चाइना वो गए हैं तो एक बीजिंग पुलिस के डिप्टी कांस्टेबल ने उनको वेलकम किया है। तो पाकिस्तान की जो हमारा जिसको खारजा पॉलिसी है उसका ये अंजाम, ये हाल कभी देखा था ना कभी सुना था। सऊदी अरब में भी इनके साथ जो सलूक हुआ और चाइना में, अब वो कहाँ गए हैं न्याजी साहब के वो डायलॉग के, वो ग्रीन पासपोर्ट को जो इज्जत दिलाने वाले थे, जो पाकिस्तानियों को इज्जत दिलाने वाले थे, अब इनसे हम कैसे पूछे कि आपने हमारी रोटी भी छीन ली, हमारी थोड़ी सी जो बची खुची इज्जत थी वो भी आपने छीन ली है, तो अभी हम आपका क्या करें? आप जो बदनुमा धब्बा बन चुके हैं पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी सियासत के लिए, और बिल्कुल उनका चेहरा आया हो गया, उन लोगों की बिल्कुल आया हो गया, वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम को बार बार डिजाइन किया, थोड़ा मियां साहब के साथ जो सलूक हुआ और उसके बाद का जो अंजाम है वो अवाम के बिल्कुल सामने है। तो अवाम अब इसके अभी क्या सोच रही है, अवाम को क्या करना चाहिए, और ये हमें फैसला करना होगा। ये कायदीन के हाथ की बात नहीं रह गई है, ये अब क्राउड के पास फैसला आ गया, और आवाम को अच्छी तरह सोच समझ के इस मुसीबत से जान छुड़ानी चाहिए जिसने हमारा तमाम पॉलिटिकल सिस्टम भी बर्बाद कर दिया, कौम की अखलाकियात को बिगाड़ के सच और अखलाक का दर्स देने की बजाय उनको झूठ बोल बोल के झूठ पे लगा दिया। और हमारी बैरूनी ममालिक में जो हमारी थोड़ी बहुत इज्जत थी, मकाम था, उसको इस हद तक पहुँचाने में न्याजी और इसकी ग्रुप ने जो काम किया है वो नाकाबिले माफी है। तो इसका जल्द से जल्द फैसला, बिल्कुल जैसे खान साहब ने कहा कि ईद के बाद बकायदा कोई एक तहरीक शुरू करनी चाहिए और हमें बिल्कुल रेडी रहना चाहिए। इसके बाद हालात नहीं रह गए कि हम मजीद तकलीफ उठाएं, और जब चीज़ें बिखर जाती हैं, जब कंट्रोल में नहीं रहती हैं, तो फिर बहुत मुश्किल होता है और हम लोग डरते हैं खुदा ना खास्ता हालात जिस नहज पे जा रहे हैं कि पाकिस्तान को दूसरा बैरूत ना बना दें, पाकिस्तान दूसरा सीरिया ना बन जाए खुदा ना खास्ता। तो इस पे गौर करने की ज़रूरत है आवाम के लिए, उनके लिए लम्हा फिक्री है। जी थैंक यू। जी इमरान रियाज साहब मेरी आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है। अच्छा आप क्या कहेंगे? जी मैं eventually तो यही बात करूंगा, मैं जो खातून बात कर रही थी कि वो फारूक साहब की एक्सटेंशन में ये बात होगी कि हमें बाहर निकलना है और मुनज़्ज़म होके बाहर निकलना है, लेकिन इसके लिए जरूरी है, मुनज़्ज़म होने के लिए भी जरूरी है कि क्लियर कट मोटो हो, ये काम करना है
और उसके लिए बाकायदा तहरीक चलाई जाए, और वो तहरीक जो है वो हमारी सबकी आवाज है बुनियादी तौर पे, लेकिन हमें डोर का सिरा नहीं मिल रहा। डोर का सिरा नहीं मिल रहा जहां से पकड़ के और जिसे आगे चला जाए, ये नहीं मिल रहा हमें। और लोग तो तैयार हैं, जिसे भी आप बात करें वो बंदा तैयार होता है, वो बंदा गालियां निकालता है न्याजी को और उसकी हुकूमत को, बट आगे बढ़ने के लिए जरूरी है कि लोगों को इकट्ठा किया जाए। लोगों को कैसे इकट्ठा करेंगे आप ये बात आप बता देना। इमरान साहब देखें, लोगों को इकट्ठा करने के बारे में मैं बात ये करूंगी कि जब आग लगती है तो फिर ये सोचा नहीं जाता है कि आप पहले कौन निकलेगा, फिर जिससे भी पहले हो सकता है मुमकिन होता है वो बचाव की सूरत करते हैं। जी अब बात तो आपकी ठीक है कि जब आग लगती है तो पहले सब भागते हैं पानी के लिए, आग बुझाने के लिए, इंतजाम के लिए, लेकिन जिस वक्त हम भागते हुए पानी तक पहुंचते हैं, अब देखते हैं कि उस पानी में भी वैसे ही लोगों का कब्जा है जिसके खिलाफ हम बात कर रहे हैं, वो हमारे अंदर मौजूद हैं, वो लोग उन्हीं लोगों का कब्जा है उस पानी पे भी। अच्छा मैं इस मौके पे बात करना चाहूंगा। इमरान साहब अगर माइक प्लीज बंद कर। जनाब देखें, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के से जब से एस्टेब्लिशमेंट रابطے कर रही है कि मुल्क की मईशत डूब रही है और आपकी सियासत की जरूरत है, लेकिन आप बतौर मुलाजिम आप हमारे साथ आके शामिल हो जाएं, इस तरीके की बातें होती हैं। तो मियां नवाज शरीफ के जो डिमांड्स हैं वो उस वक्त जब वो कोटलखपत जेल में थे उस वक्त से लेके आज तक वही हैं। और वो क्या हैं अगर हम उसको समझ लेंगे, जो एक ऐसा अफसानवी किस्सा लगता है लेकिन उसी के अंदर मसले का हल है। वो ये कहते हैं कि सबसे पहले एक कौमी जिरगा होगा, एक उस जिरगे के अंदर पाकिस्तान के तमाम पॉलिटिकल विंग्स बैठेंगे, उसी के अंदर एस्टेब्लिशमेंट भी बैठेगी, उसमें भी अदालत भी बैठेगी, और हम ये तय करेंगे कि कौन किस चीज का जिम्मेदार है। 2018 से मामला शुरू होगा और फिर इसको हम आगे लेकर चलेंगे। फिर जो सियासी जमातें हैं वो ये चीज तय करेंगी कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल की सियासत क्या होगी। उसके अंदर जो चीजें PMLN की तरफ से या मियां नवाज शरीफ की जानिब से नजर आती है वो ये कि फौज का किरदार सियासत में कतई नहीं होगा। उस सियासत के किरदार को खत्म करने के लिए इनका कोई एक कारोबार भी नहीं छोड़ेंगे, तमाम कारोबारों को हम जम करेंगे, हुकूमत ले लेगी, और इनका काम सिर्फ और सिर्फ जो इनका सरहदों पर मामलात रहते हैं वो, और इनकी सिर्फ इनपुट ली जाएगी खारजा पॉलिसी में। वो कबूल कर ले हुकूमत तो ठीक, नहीं तो वो जबरदस्ती नहीं कर सकते। ये इस तरह की तमाम तरजीहात जब आएंगी तो उसके बाद ही कुछ बेहतरी आएगी, और तमाम जो सियासी जो पार्टियां हैं वो इस बात पे तय हो जाएंगी कि इस तरह की जो तमाम तजावीज हैं उसको इन लाइन कर लेंगी और इन राइटिंग कर लेंगी, और ये कहेंगी कि ये हमारे मंशूर का हिस्सा है, जो मर्जी जीते। उसके बाद ये आगे सिलसिला फिर कि ये जो इंतखाबात हैं, इंतखाबात जो उनसे हैं, ये बात तय कर ली गई है, यानी कि PMLN जो पाकिस्तान की एक पॉलिटिकल पार्टी बची है जो रजिस्ट कर रही है कि जो अगले इंतखाबात हैं इसके अंदर ना किसी जज का और ना किसी जर्नैल का कोई रोल नहीं होगा। ये झूठे और बेईमान है, यही है वो जिन्होंने गद्दारियां की हैं, यही है जो जो हमेशा इलेक्शंस को मैनेज करते हैं। तो ये वही चीज है ना जी, ये एक नजरिया, एक सोच है, अब उसको फर्द कह ले या एक सोच कह ले, मेरे हिसाब से वोट को इज्जत दो यही है। और अगर नवाज शरीफ की बात होती है वो एक नजरिया नवाज शरीफ है जिसने 2-2.5 साल के अंदर लोगों की आंखें खोली हैं। बहुत सारे लोगों को जो हमारे अंदर मौजूद हैं, जो इस मीटिंग में मौजूद हैं, वो बहुत अरसे से जानते थे कि एस्टेब्लिशमेंट क्या है और ये अपने मुफादात के लिए पाकिस्तान के साथ क्या करती है। लेकिन आज अगर हम देखें गौर से तो पाकिस्तान के अंदर हर शख्स इस बात के ऊपर जो उनसे ना इस बात को समझ चुका हुआ है कि एस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ क्या करती है। जी अर्शद भाई, ये एक छोटा सा नुक्ता कि ये वक्त अकामत है। अकामत का मतलब क्या है कि यहाँ जब आज से 30-35 साल पहले ना जब मौसम अच्छा था तो नमाज मैदान में हुआ करती थी, तो एक पुलिस कार के पास हम बच्चे थे तो हम खड़े हुए थे,
तो पुलिस ना वो ड्यूटी देती थी नमाज ईद के ऊपर, तो सिर्फ एक पुलिस कार भी बहुत होती थी उस ज़माने में, चार पुलिस वाले। अच्छा, वो जब देख रहे थे ना तो लोग ईदगाह में आ रहे थे और हैप हैज़र्ड बैठे हुए थे, कोई सफ़े इधर थी कोई दरमियान में थे। तो अभी ईदगाह में तो अकामत का कॉन्सेप्ट नहीं होता, तो मगर उसमें इशारा ये होता है कि वो एक आदमी खड़ा होता है वो तलबिये के लिए और जो भी था, तो वो जो पुलिस वाले थे ना वो आपस में ना एक दूसरे को कहें कि देखो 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 ये कैसे ऑर्गेनाइज होते हैं, वॉच वॉच हाउ दे गेट स्ट्रेटन्ड आउट, हाउ दे स्ट्रेट अपनी सफ़ें कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं। तो हम उनकी इस ताज्जुब पे, जो हमारे लिए एक नेचुरल चीज़ है नमाज से पहले सफ़ें सीधा करना, उनके ताज्जुब को हम बड़ा इन्जॉय करते थे कि उनको लगता था कि देखो ये कौम कहीं भी कोई आसार नहीं है, मगर ऑटोमेटिकली डायनेमिकली एक दूसरे के साथ मैग्नेटिकली ये अटैच होकर सीधे हो जाएंगे। बिल्कुल उसी तरह ये वक्त है हमारे लिए भी कि पार्टी के अंदर करप्शन, बदतमीज़ी और इग्नोरिंग, इग्नोर नहीं करना है अपने वर्कर्स को, एक दूसरे के साथ रबते, उनके साथ उनके मसाइल और वसाइल के लिहाज से उनकी मदद, इस अकामती नुक्ते को समझकर अपने अंदर ऑर्गेनाइजेशन पैदा करेंगे जिसकी एक असर पूरी कौम में पड़ जाएगी। यही मैसेज कायद आज़म और उसकी जमात ने देना है, ये बार बार याद रखना यहाँ पर, ये एक जमात कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की है और ये उनके नक्शे कदम पर चलने वाले उन लीडर्स की है जैसे आज मैडम ने कहा। तो ये वक्त अकामत है, अपने अंदर एक दूसरे को इग्नोर करना नहीं है, आपस के अंदर एक दूसरे की मदद करनी है, जुड़ने का टाइम है जिसके असरात पूरी तहजीब पर पड़ेंगे। पाकिस्तान इंडस वैली सिविलाइजेशन को रिप्रेजेंट करता है, ये याद रखना, इंडस वैली सिविलाइजेशन को इंडिया नहीं रिप्रेजेंट करता, उसका सेकुलर चेहरा खत्म हो गया, अब हम रिप्रेजेंट करते हैं फाइव नेशन थ्योरी को। थैंक यू सर। मैं भी इस पे कुछ कहूंगी कि एक तो जब एस्टेब्लिशमेंट की बात अरशद साहब अक्सर करते हैं, तो मेरी बहुत से ऐसी फ्रेंड्स हैं जो कि जिनकी फैमिलीज आर्मी से बिलोंग करती हैं, तो एस्टेब्लिशमेंट को हमें ये क्लियर जरूर करना चाहिए कि वो लोग जो स्पेसिफिकली पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होते हैं, ये स्पेशली पॉइंट उनके लिए रेज किया जाता है कि वो हमारे जो पॉलिटिकल मैटर्स हैं, हर एक की ना अपनी स्टडीज होती हैं। आई बिलीव के जो काम फारूक साहब कर सकते हैं वो मैं नहीं कर सकती, जो मैं कर सकती हूँ वो खावर साहब नहीं कर सकते, तो हर एक का अपना डोमेन होता है, फील्ड होता है, और उसको वही काम करे तो अच्छा लगता है। और यही हमें पॉलिटिकल साइंसेस में भी पढ़ाया जाता था कि जिसका जो काम है उसको वही देना चाहिए। अब ब्यूरोक्रेसी जब इंटरफेरेंस करती है पॉलिटिकल इश्यूज में, जब पॉलिटिकल इश्यूज वाले इंटरफेरेंस करते हैं, पॉलिटिकल लोग जब इंटरफेरेंस करते हैं अदर डिपार्टमेंट्स में, ब्यूरोक्रेसी में और इसमें आर्मी में, तो ऑब्वियसली प्रॉब्लम्स आती हैं और ये बहुत हाई लेवल पे चीजें पहुंच जाती हैं, प्रॉब्लम्स खड़े हो जाते हैं। तो हर एक को अपने हिस्से का काम करना चाहिए, ये बात उससे रिलेटेड है कि आर्मी से रिलेटेड। दूसरा जो मेरा एक पॉइंट था कि ये वक्त है कि कारकुनों को साथ लेके चला जाए, जो नाराज हैं, जो पार्टी से थोड़ा बहुत रूठे हुए हैं उनको भी इकट्ठा किया जाए। दिस इज द टाइम व्हेन वी ऑल नीड टू स्ट्रीमलाइन और वो एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बनाना, ये जो झगड़े लड़ाइयां, क्योंकि इस वक्त एक ऐसी सिचुएशन है कि इतनी तंगदस्ती कर दी गई है कि बंदा बंदे से आवाज़ार है, लोग एक दूसरे के घर में मेहमान तक बर्दाश्त नहीं कर पा रहे क्योंकि हालात बहुत खराब है, किसी के पास भी अपने फाइनेंशियली अपने घर को देखना मुश्किल हो रहा है, तो ऑब्वियसली वो बाकी लोगों को एंटरटेन कैसे करें। तो ऐसे सूरत हाल में जो है फसादात ज्यादा हो जाते हैं, ऐसी सूरत हाल में चोरियां ज्यादा होती हैं, डकैतियां ज्यादा होती हैं, और ये सब रेट्स बढ़ रहे हैं क्योंकि गुर्बत बढ़ रही है। तो इस वक्त पे लोगों को सपोर्ट करने की बहुत जरूरत है। फारूक साहब के आइडियाज बहुत माइंड ब्लोइंग होते हैं, मैं हमेशा अप्रिशिएट करती हूँ। लीडरशिप माइट भी उतना ज्यादा सपोर्ट नहीं करती जितना करना चाहिए, और हमें अपने वर्कर को साथ लेकर चलने के लिए उनको सपोर्ट करनी चाहिए जितनी भी हम कर सकते हैं, या कोई इस तरह की कमेटीज बनानी चाहिए कि हम उनको अपने साथ लेकर चल सकें। ये किसी किस लोग अक्सर कहते हैं सोशल मीडिया पर, कई लोग जो हैं वो जब PMLN को सपोर्ट कर रहे होते हैं या सपोज किसी भी पार्टी को सपोर्ट कर रहे होते हैं, मैं एक पार्टी की बात नहीं करूंगी, ये एक जनरल कॉन्सेप्ट है कि आपको पैसे दिए जाते हैं ये करने के लिए, ये सब कुछ लोग अपने दिल से करते हैं, प्यार से करते हैं, मगर अगर कभी कोई किसी की सपोर्ट करे भी, सपोज इन केस करनी चाहिए,
पार्टीज को, जो लोग अपना घर बार छोड़कर और कहीं पर भी निकलते हैं पार्टी के लिए कुछ भी, जैसा कि अभी बहुत सारे लोग जेल में हैं, आंटी तहमीना ने भी बताया, तो मुझे बहुत खुशी होती है कि लीडरशिप ने उनके लिए स्टेप लिया, लॉयर्स उनको खाना कपड़े चीजें सब कुछ वहां पहुंचा रहे हैं, उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट लड़ रहे हैं और उनको वहां से निकालने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, उनको खाने पहुंचाए जा रहे हैं, चीजें उनके लिए की जा रही हैं। वर्कर आपके साथ तभी होता है जब उसको वो प्यार और अटेंशन फ्रॉम द पार्टी, फ्रॉम द लीडरशिप मिलती है और इसकी एक्नॉलेजमेंट की जा रही है, तो ये बहुत बड़ी अप्रिशिएटेबल बात है। लेकिन जो लोग जिनको पहले ओहदे नहीं मिले या बाज दफा देखे, हर एक को एंटरटेन नहीं किया जा सकता, हर एक में गुड एंड बैड क्वालिटीज होती हैं, हम अपने घर के ही तमाम लोगों को खुश नहीं कर सकते, कोई ना कोई रहेगा तो उसमें ये है कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि जितना मैक्सिमम हो सकता है इस वक्त स्ट्रांग हो जाएं, एक ऐसा कनेक्टिंग बॉन्ड बना लें जो कि इवन चाहे वो ग्रुप्स के थ्रू है, व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, किसी भी किस्म के ग्रुप्स हैं, और उसमें लीडरशिप इन टच रहे, लीडरशिप को अपने वर्कर्स के साथ इन टच रहना चाहिए। मैं ये लोकल लीडरशिप्स के लिए भी कह रही हूँ क्योंकि वो इतनी ज्यादा इन टच नहीं होती, मैं ग्रुप्स को बहुत ज्यादा देखती हूँ, व्हाट्सएप ग्रुप्स होते हैं, वर्कर बहुत मैसेज करता है, चीजें वहां पर कन्वे कर रहा होता है, मगर मैंने आज तक कभी लीडर का मैसेज वहां पर नहीं देखा, लोकल लीडरशिप की बात कर रही हूँ। तो हर चीज के लिए हमें अपने आप, हमें इन सब को चाहिए, जिस तरह हम आंटी तहमीना को बुलाया, इस तरह हम लोकल लीडरशिप के तमाम उन MNAs MPs को बुलाएं और उनसे कहें कि क्या वो अपने तमाम लोगों से कनेक्टेड है कि नहीं है, और अगर वो नहीं है तो हमें उनको कनेक्टेड करवाना है ताकि वो उन सब के एक सपोर्ट बने। तो दिस इज समथिंग वी ऑल शुड वर्क ऑन और उन सब लोगों को आगे निकाल कर लाए। ओवर टू यू। जी बिल्कुल दुरुस्त का आपने जो तजावीज दी है बेहतरीन है, और लाइव विद खावर यूसुफ इसमें बहुत शुरू से इंसान स्ट्रगल कर रहा है। हमारा आपकी आवाज बंद हो गई है अर्शद भाई। जी खावर साहब आपकी आवाज नहीं आ रही है भाई, बाकी सबको आ रही है, आपकी आवाज भी आ रही है। इमरान नजीर सर, व्हाट्स द फाइनल थॉट सर? इमरान नजीर कौन है? इमरान रियाज। थैंक यू। अच्छा ये मैं गुफ्तगू सुन रहा था, ये सारी की सारी एक खातून ने भी थोड़ी देर जो पहले बात की है उसमें उन्होंने पॉइंट आउट किया है फौजी नजरिए को, और उसके लिए उन्होंने बात की है कि हमें मुखालफत नहीं करनी चाहिए, मुझे तो यही समझ आई है, और बहुत ऊपरले लेवल पे डिस्कस होता है। सियासी आदमी का तो मकसद है हर काम में दखल दे, हर चीज में दखल दे, हर चीज पे बात करे। सियासतदान सियासतदान जो सियासी बात लोग हैं सारे वो आईने पाकिस्तान के मतहत लोग हैं और आईनी तौर पे अफवाज पाकिस्तान की इज्जत भी करते हैं, लेकिन अफवाज पाकिस्तान गैर आईनी तौर पे हमारी ना इज्जत करती है ना उसकी बात करती है कभी। वो उसकी जो उनका जो वो जो वहाबुल में जहां वो उनकी परवरिश होती है सबकी, जहां वो बाकायदगी स्ट्रेटेजिकल उनको तरबियत दी जाती है कि कैसे जिमियों पे जुल्म करना है, तो वो काकुल से तैयार होके आते हैं ये सारे काम करने के लिए, और अनलेस अदरवाइज हम लोग खड़े नहीं होंगे और इनके मुंह पे इनको बुरा भला नहीं कहेंगे तब तक ये बात आगे नहीं बढ़ेगी ना ये जुल्म खत्म होंगे। इनको इनके मुंह पे बुरा भला कहना पड़ेगा, आपको बाजवा को कहना पड़ेगा कि वो जालिम है, उसने वो जुल्म किया है पाकिस्तान के लोगों पे, ये खड़े होके। मेरी अगर जान भी जाती है ना इसमें तो जाए, मुझे नहीं परवाह इस बात की। लोग जो हैं वो खड़े होके इनसे बात करें, डट के बात करें, ये बुजदिल लोग हैं, ये भाग जाएंगे सारे, आई एम टेलिंग यू ये फरार हो जाएंगे। इन्होंने पाकिस्तान के बाहर जजीरे खरीदने हैं वहीं पे जाना है और हमारे पैसों से खरीदने हैं। बिल्कुल दुरुस्त बात है। जी इमरान नजीर साहब बहुत शुक्रिया आपका, और हम आगे बढ़ते हैं फाइनल थॉट्स। अरशद परवेज प्लीज। बहुत शुक्रिया खावर साहब। फाइनल थॉट्स में ये है जी कि हम आर्मी के अगेंस्ट नहीं है,
लेकिन आर्मी को भी पता होना चाहिए कि आर्मी चीफ जो उनसे होता है ना, वो कुल फौज नहीं होता। एक मेजर और कप्तान जिस टाइम में भर्ती होता है ना, तो वो एक हल्फ उठाता है और वो ये कहता है मैं सियासत में मुदाखलत नहीं करूंगा। और आज की जो सियासत में मुदाखलत है ना, वो ये साबित करती है कि जो राशिद मिनाज था वो एक गद्दार था पाकिस्तान का, जिसने अपने सीनियर की बात नहीं मानी। और यहां पर कोर कमांडर, फिर उसके बाद मेजर जनरल और फिर ब्रिगेडियर्स और फिर उसके बाद जो कर्नल और ये मेजर आ जाते हैं, ये तमाम के तमाम एक दूसरे की बात मानते हैं। ये तमाम जो उनसे है ना, ये आप कह लें कि ये वफादार लोग हैं, ये आर्मी चीफ के वफादार हैं, जो 21 तोपों की सलामी लेके आता है और पाकिस्तान को बर्बाद करके रख देता है। लेकिन आज हमें तय कर लेना होगा कि वो राशिद मिनाज, जिसने अपने सीनियर की बात नहीं मानी, वो गद्दार था या ये बाकी के सारे गद्दार हैं। और जहां तक बात रही बीबी, मेरे भी रिश्तेदार हैं और आपके भी रिश्तेदार हैं, आपके भी दोस्त हैं और मेरे भी दोस्त हैं, और ये सब हमारे मेरे क्लास फेलोज हैं। मैं उनका नाम लूंगा तो वो मुतनाजा हो जाएंगे, वो बड़े सीनियर हैं। लेकिन जब उनसे बात करें ना, छोटे से लेके और बड़े तक, वो एक बात पे मुत्तफिक होते हैं कि ये फौज जो उनसे ना, इस मुल्क ने को इसने बचाया हुआ है। इस मुल्क में अगर ये फौज ना हो तो ये मुल्क तबाह हो जाए, और इस मुल्क का तमाम सिस्टम ये हम चला रहे हैं, और ये जितने हैं सियासतदान ये तमाम चोर हैं, और इसके अलावा जितने बिजनेसमैन हैं ये मुआशरे के करप्ट तरीन लोग हैं, और असल हकदार हम हैं। इस इवन इसके के जितने ये रकमें हैं ये हमारे लिए हैं, ये बिजनेसेस हमारे लिए हैं, इस मुल्क में जितनी हम दहशतगर्दी फैलाएं ये हमारा एक बड़ा जो है ना कौमी वतीरा है, और ये हमारा जो है ना ये फर्ज है। ये तमाम चीजें जो है ना, उनमें बात करने का स्टाइल मुख्तलिफ हो जाता है, लेकिन जब नोट आ रहे हो ना हिस्सा बकदरे जुस्सा, उसके अंदर से ये सारे वेलकम कर रहे होते हैं। तो ये बात दुरुस्त है कि हमें खुल के बात करना चाहिए। लाइव विद खावर यूसुफ की हिस्ट्री आप देख लें कि ये वो प्रोग्राम है कि जो 2018 के अंदर जिस टाइम में हमारी पीएमएलएन का कोई एक सेनेटर मेंबर कोई एमपीए चुसक नहीं रहा था, उस वक्त भी ये इसी तरीके से डट के बात कर रहा था। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ो मान में रखे। ये हम बड़ी बातें नहीं कर रहे, हमारी अपनी पार्टी के अंदर जहां दो नंबरी होती है हम उसके ऊपर भी इतनी खुल के बात करते हैं जितनी हम उंगलियां उठाते हैं ना फौज के ऊपर, जितनी हम उठाते हैं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, इतनी हम अपनी पार्टी के ऊपर भी उंगलियां उठाते हैं। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया अरशद परवेज साहब, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। फाइनल थॉट्स राजा रजाक साहब जी, बहुत शुक्रिया। मैं जरा थोड़ा बिजी हो गया था। हाँ ना, मैंने देखा और आपने मेरा मत है कि माशाल्लाह अपना ड्रेस भी चेंज कर रही है बड़ा। नहीं मैंने कोट ही उतारा है। नहीं, ब्लैक इज लुकिंग गुड ऑन यू, रिटायर हो गया हूँ। बहरहाल अच्छा, माशाल्लाह बड़ा अच्छा आज प्रोग्राम हुआ, और बेगम तमीना दौलताना साहबा से बड़ी खैर हासिल सैर हासिल जो है वो गुफ्तगू हुई, और उनकी सियासी जो जदोजहद है उनके बारे में भी बड़ी अच्छी माशाल्लाह गुफ्तगू रही। और इसके साथ साथ दो साल जो गुजरे हैं नियाजी साहब के, वो हमारे सामने ही हैं, और बदकिस्मती से जो हशर इन्होंने दो साल में पाकिस्तान का कर दिया है, अल्लाह ना करे कि जो है ना इनको और इस तरह का मौका दिया जाए, क्योंकि पहले इकोनॉमिकली डिस्ट्रॉय किया और अब जो है वो डिप्लोमेटिकली इस पाकिस्तान को जो है ना इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया है। कल की आप सबने तस्वीरें देखी जिस तरीके से शाह महमूद कुरैशी चाइना में गए और जिस तरीके से उनका वहां पे इस्तकबाल हुआ, मेरे ख्याल में दिन ब दिन जलालत में जो है ना वो इजाफा ही हो रहा है, और जितना टाइम ये रखेंगे उतने जो है ना वो तजलील होगी। और आर्मी चीफ का जो सऊदीया का दौरा था वो भी हमने देखा इंटरनेशनल मीडिया पे, जिस तरीके से उसको जो है वो कवर किया गया वो भी बड़ी फिक्र अंगेज बात है कि आपने आर्मी चीफ को तो भेज दिया सऊदीया और खुद जो है वो कतर के साथ जो है वो आप मीटिंग्स कर रहे हैं, और वो भी बड़ी लंबी मीटिंग है। तो आप यानी कि इंटेंशनली आपकी पूरी कोशिश है कि सऊदीया का और पाकिस्तान के रिलेशन जो है वो बिल्कुल पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे चले जाए जहाँ पे लेके गए हैं। तो हर शोबे में इन्होंने तबाही बर्बादी फैला दी है,
अल्लाह ताला से दुआ है कि जितना जल्दी मुमकिन हो सके इससे जान छूट जाए तो मुल्क थोड़ा बच जाएगा, अदरवाइज जो है ना वो काबिल तलाफी नुकसान जो है ना खुदा ना हास्ता हो जाएगा। जी सर, बहुत शुक्रिया राजा साहब। आपका फाइनल थॉट्स खान फारूक अली सर, इस खित्ते की तारीख से एक पेशन गोई है कि इस खित्ते के अंदर इस इलाके ने हजारों साल से ये देखा है कि अगर वर्दी किसी ने अंग्रेज की पहन ली है और मगर उसकी चाल रंजीत सिंह की है तो इस तारीख ने देखा है कि यहाँ कायदे आजम भी पैदा हो जाता है, महमूद गजनबी भी पैदा होता है और अब्दाली भी होता है। तो लिहाजा अकल के होश के नाखन लेने चाहिए क्योंकि हर वक्त में इस तरह नहीं हो सकता कि एवरी 10 to 12 years ये रंजीत सिंह का जो मिजाज है ये ला करके कौम के ऊपर मुसलत कर दिया जाए और फिर बाद में कहा जाए कि हमें NRO दो। तो ये जो सियासत है ये बिल्कुल भी हमारे अवाम के फायदे की नहीं है, वर्कर के फायदे की नहीं है, इस खिते के फायदे की नहीं है। जो बेमानियां और गद्दारियां इस खिते की सियासत के साथ हो रही हैं वो आने वाली नस्लों में हमारी बेइज्जती का सबब बनेंगी। पहले हमारे बच्चों के नामों के ऊपर वो कहते हैं कि आप लोग रिलायबल कौम नहीं है, तो फिर वही मैसेज है आखिरी कि वर्दी अगर अंग्रेज की पहन ली है तो निजाम भी अब समझने की कोशिश करो कि अपने हदूद में रहते हुए उनको एम्पावर करो जिनके ऊपर जिम्मेदारी बनती है इज्तमाई। ये किसी एक फैमिली का मसला नहीं है, ये अवाम की इज्तमाईत का मसला है। यही मैसेज है सर आज का। बहुत शुक्रिया खान फारूक साहब, आज का प्रोग्राम अपने अख्ताम को पहुंचा और इसमें मैं बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा। और जहाँ तक कलमा हक की बात करने का तल्लक है और सच्चाई की बात करना है, ये जो बेड़ा हमने ये जो उठाया था पिछले 3 साल से, हम इसको बिल्कुल कायम रखेंगे, शमा जलती रहेगी और हमें सच की बात और कलमा हक कहते हुए इसमें हम पूरी तरह करेंगे। हमारा पैनल है वो भी हक और सच की बात करते हैं, हम हक और सच की बात का करने के लिए यहाँ पे आते हैं, तो ये सिलसिला हमारा चलता रहेगा। हम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे संडे को सेम टाइम शाम 9 बजे। स्टे विद अस, अपना ख्याल रखिएगा। जो आजकल कोरोना जा रहा है उससे एहतियाती जो तदाबीर है, मास्क डालना, ग्लव्स वगैरह पहनना वो लें और इंशाल्लाह सब ठीक होगा। पाकिस्तान पाइंदाबाद।